بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Thank you.
چلیں بھائی سٹارٹ کر لیتے ہیں. نحمد و نصلی و نسلم علی رسول الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیونکہ میں آتا ہوں کراچی سے تو میں وقت پہ آ گیا. یہ لوگ اتنا قریب رہتے ہیں. آپ بھی وہیں نارتھ ناز آباد سے کہاں سے؟ صفورہ. میں آتا ہوں سینٹرل کراچی سے. یہ لوگ تو زیادہ تر بحریا کے ہی ہیں, پھر بھی وقت پہ نہیں آئے. بہرحال اچھا, اسلامک لا آف کانٹریکٹس ہیں, اس میں کنڈیشن فار ویلڈ سیل. جو ہم نے ایک صحیح سیل پڑھی تھی نا, جس کو عربی میں صحیح کہا جاتا ہے, جو ویلڈ سیل ہے, جس میں تقریباً چاروں آپشنز ہیں وہ فلفل ہو رہے ہیں, جو ریکوائرمنٹس ہیں. بیع الخیارات, یہ آپشن سیل ہوتی ہے, یعنی کہ آپ کو اختیار ہوتا ہے کہ یہ چیز دو ہے, ان میں سے کوئی ایک لے لی جائے. یہ بھی اسی وجہ سے شریعت نے ناجائز قرار دی ہے, کہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو عقد ہمارا کانٹریکٹ ہے نا, فریق اس کا پابند ہو جاتا ہے. یعنی کہ مثال کے طور پہ دو الگ الگ قسم کے موبائل ہیں, یا کوئی بھی دو الگ الگ ماڈل کی یا قسم کی چیزیں, اب اس میں جو ہے نا یہ اختیار رکھ رہے ہیں کہ بھائی میں آپ سے ایک ہفتے بعد ان دونوں میں سے ایک چیز لوں گا, تو اب وہ دونوں میں سے ایک بھی چیز کو کہیں اور سیل نہیں کر سکتا, وہ اس بات کا پابند ہو گیا ہے. اب وہ جب اس کی اپنی چیز ہینگ ہو گئی نا, پھنس گئی ہے, اسی لیے شریعت کہتی ہے کہ یہ معاملہ کرنا یہ درست نہیں ہوگا. اگرچہ اس میں وہ اس چیز کی کوئی فیس, جیسے ٹوکن منی ہوتی ہے نا, اس طرح کی کوئی فیس بھی جمع کرا دے, تب بھی وہ شریعت کہتی ہے کہ یہ غلط ہے. ہونا یہ چاہیے کہ یا تو وہ ایک جیسی چیزیں ہوں ساری, تو ان میں سے کوئی ایک دو چار جتنی بھی اس نے بک کرنی ہے وہ کر لے, تو یہ جائز ہو جائے گا. لیکن جب وہ ڈیفرنٹ ہے, تو اس صورت میں اس طرح کی آپشنل سیل کرنا یا اس کو جو ہے باؤنڈ کر دینا, یہ غلط ہوگا. کیونکہ خیار جو ہے آپشن, یہ شریعت کی روح سے ویلیویبل نہیں ہے. یعنی کہ یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ جو قیمت رکھتی ہو یا اس کی کوئی حیثیت بھی ہو. ایک آدمی نے آپشن سیل اگر کی ہے تو یہ جائز نہیں ہوگی. آپشن سیل میں نے سمجھا دیا, یہی پوائنٹ ہے. اب ہمارے پاس جو سبجیکٹ میٹر ہے نا, مبیع, یہ اگر ان نون ہوگی, ان اسپیسیفائڈ ہوگی, فار ایگزامپل ہمیں سبجیکٹ میٹر جو ہے وہ معلوم نہیں ہے, یعنی کہ کنفرم نہیں ہے کہ یہی چیز ہے, یا وہ چیز چلیں کنفرم ہے کہ بھائی یہی ماڈل کا یہی موبائل ہے, لیکن اس کی اسپیسیفیکیشنس نہیں پتہ ہے, یا اس کی کوانٹیٹی ہمیں نہیں پتہ ہے کہ جو ہے ہم نے کتنے پیس لینے ہیں, یہ ساری چیزیں مینشن نہیں ہیں, تو یہ کنڈیشنز بھی کیا ہیں, ایمبیگیشنز, یعنی کہ اس کے اندر جہالت ہے, ان نون, ان اسپیسیفیکیشن ہے, یعنی کہ ہمیں کنفرمیشن ہی نہیں ہے کہ یہ کتنے پیس لینے ہیں, کتنی کوانٹیٹی میں لینا ہے, یا اس کی اسپیسیفیکیشن, ساری معلومات کیا کیا ہے. جب یہ بھی نہیں پتا ہوگا تو ایسی بھی سیل پرچیز کرنا, ایسا بھی کانٹریکٹ کرنا, یہ شرن ناجائز ہوگا. اسی طرح جو سمن ہے, یعنی کہ پرائس کنسیڈریشن, اگر اس کے اندر بھی جہالت ہوگی, یعنی کہ یہ ان نون ہے, ان اسپیسیفائڈ ہے, پتہ ہی نہیں ہے کہ بھائی کتنے پرائس میں, کتنے پیسوں میں میں اس چیز کو آپ سے خرید رہا ہوں, اگر یہ بھی نہیں پتا ہوگا, ایگریڈ پرائس ہماری طے نہیں ہو رہی, اگرچہ دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو مارکیٹ پرائز ہوگی نا اس پر لے لیں گے, اب مارکیٹ پرائز ہے وہ نہیں پتا ہے کہ مارکیٹ پرائز بھی کیا ہے اس کی, مطلب مارکیٹ میں تو وہ پرائز ہے لیکن ان کو نہیں پتا ہے, جو سیل پرچیز کر رہے ہیں, یہ ایگریمنٹ کر رہے ہیں, کانٹریکٹ کر رہے ہیں, تو بازاری قیمت کے اوپر بھی اگر انہوں نے کانٹریکٹ اپنا طے کر لیا نا, تب بھی یہ چونکہ بازاری قیمت ان کو پتا نہیں ہے, ان نون ہے ان کے لیے, تو یہ معاملہ بھی کرنا کیا ہوگا, صحیح نہیں ہوگا. صحیح بے کی, ویلڈ بے کی جو شرائط ہے نا, اس کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ آپ کو پھر وہ مارکیٹ پرائز, مارکیٹ ویلیو اس چیز کی اس وقت پتا ہو جس وقت آپ یہ معاملہ کانٹریکٹ کر رہے ہیں. اسی طرح اگر ایسا ٹائم پیریڈ طے ہوا, ایسی مدت متعین ہوئی کہ جس کے اندر جو ہے جہالت ہے, یعنی کہ وہ
ابہام موجود ہے، کنفرمیشن نہیں ہے۔ ایک بندے نے مثال کے طور پر یوں کہہ دیا کہ بھائی ٹھیک ہے، جس دن جو ہے آپ کی پیدائش ہوئی تھی تو اس دن میں آپ سے وہ چیز خرید لوں گا۔ اب بھائی یہ بات تو لازمی نہیں ہے کہ یہ اپنی پیدائش کے دن تک زندہ رہے گا، تو اس بات کے اندر کیا آ گیا؟ ابہام آ گیا، یعنی کہ یہ کنفرم بات نہیں ہے کہ یہ اپنی پیدائش کے دن تک زندہ رہے گا۔ اب اس کی پیدائش کے دن میں ایک مہینہ ہے، دو مہینے، دس مہینے، جتنا بھی ہے، تو یہ چیز چونکہ ویلڈ نہیں ہے۔ مدت تو وہ ایک ٹائم پیریڈ تو اسپیسیفائی کر رہا ہے، لیکن اس ٹائم پیریڈ تک اس کا زندہ رہنا یا جو بھی شرط لگا رہا ہے وہ پائی جانا یہ ضروری نہیں ہے۔ تو اس کی لیکن گنجائش موجود ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، اگر یہ زندہ رہا تو تب جو ہے یہ مجھ سے یہ چیز خرید لے گا یا میں اس سے خرید لوں گا۔ یہ ایک پوائنٹ اس کے اندر موجود ہے کہ ہو سکتا ہے بھائی زندہ رہے تو خرید لیں گے، یہ بھی انہوں نے شرط لگا لی۔ اسی طرح اس نے یہ شرط لگائی کہ بھائی جب فصل کی کٹائی ہوگی نا، آپ جس دن فصل کاٹیں گے تو اس دن جو ہے میں آپ سے یہ چیز خرید لوں گا یا آپ کو دے دوں گا، آپ پیسے دے دینا۔ اسی طرح کسی نے کہا بھائی سیلری آئے گی تو میں آپ کو پیسے دوں گا۔ تو اس طرح کی اگر کوئی شرط لگا لیتا ہے اور ساتھ میں یہ کہہ دیتے ہیں بھائی ٹھیک ہے زندگی رہی تو صحیح ہے، پھر اس طرح کا معاملہ کرنا درست ہو جائے گا، کیونکہ انہوں نے وقت تو متعین کر دیا۔ لیکن اگر کوئی ایسا وقت متعین کریں، ایسا ٹائم پیریڈ وہ فائنل کریں کہ جس کے آنے کا، جیسے کوئی کہے بھائی قیامت آئے گی تو میں دوں گا، تو یہ معاملہ پھر درست نہیں ہوگا، اس کے اندر ابہام ہے، کیونکہ قیامت کا دن کسی کو بھی نہیں پتا ہے۔ اس دن کا معلوم ہونا بھی، پتہ ہونا بھی ضروری ہے، اسپیسیفائڈ ہونا چاہیے۔ سیلری کا پتہ ہوتا ہے کہ بھائی اینڈ آف دی منتھ اس کو جو ہے سیلری ملے گی تو تب یہ دے دے گا، چلو پہلی دوسری پانچ تاریخ تک، بہت زیادہ دس تاریخ تک دے دے گا۔ ایسے ٹائم باؤنڈڈ ہے، یعنی کہ ایک وقت جو ہے نا وہ آپ نے لازم کر لیا، یعنی مخصوص ایک مدت تک کے لیے آپ نے اس چیز کو خریدا کہ بھائی یہ میں ایک مہینے کے لیے خرید رہا ہوں، تو ایسا نہیں کیا جا سکتا، خرید و فروخت ایسی نہیں کی جائے گی کہ بھائی مجھے جو ہے چھ مہینے کے لیے یہ چیز چاہیے، مجھے جو ہے ایک مہینے کے لیے آپ سے یہ چیز خریدنی ہے، یا دو چار دن کے لیے صرف چاہیے۔ تو اس کو پھر جو ہے نا رینٹ پر آپ لے سکتے ہیں، خرید نہیں سکتے۔ پرچیز کرنا الگ چیز ہے اور رینٹ آؤٹ، وہ رینٹ پر لینا وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ تو آپ رینٹ پہ ایک چیز لے سکتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں بہت سی چیزیں جو ہے وہ کرائے کے اوپر لی جاتی ہیں، دی جاتی ہیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن وہ خریدنے والا معاملہ نہیں ہوگا۔ یہ مطلب اس کو ویلڈ بے نہیں کہا جائے گا، یہ صحیح بے نہیں ہوگی کہ ایک آدمی نے ٹائم پیریڈ کے اوپر کسی چیز کو خرید لیا۔ اسی طرح کا نکاح کا معاملہ بھی ہے کہ نکاح بھی شریعت میں خیبر کے لڑائی سے پہلے، جنگ خیبر، غزوہ خیبر جو ہوا، اس سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجبوری کی حالت میں جو ہے صحابہ کو اس چیز کی اجازت دی کہ ٹھیک ہے آپ وقتی طور پر جو ہے نکاح کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ ایک جنگی حالات تھے اور صحابہ مہینوں گزر گئے تھے اور سال کے قریب تھا، تو وہ اپنے گھروں سے دور تھے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات کو دیکھتے ہوئے وقتی طور پر، جزوی طور پر تھوڑے وقت کے لیے اس چیز کی اجازت دی تھی کہ آپ ٹائم پیریڈ پر نکاح کر سکتے ہیں، یہ آپ کانٹریکٹ کر سکتے ہیں فی الحال۔ اس وقت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو گدھے ہیں ان کا بھی گوشت کھانے کی اجازت دے دی تھی، کیونکہ حالات ایسے تھے اور کچھ کھانے کو دستیاب نہیں تھا، گدھے تھے، تو نبی علیہ السلام نے اجازت دی بھائی یہ گدھے حلال ہیں۔ تو صحابہ نے گدھوں کو بھی ذبح کر کے ان کا بھی گوشت کھایا۔ تو یہ دونوں کام کیے انہوں نے، مجبوری کی حالت میں، کراہت میں، اور زندگی بچانے کے لیے کیا جاتا ہے، تو شریعت اس چیز کی اجازت دیتی ہے۔ تب تو آپ کو اگر جان آپ کی جا رہی ہے اور کچھ کھانے کو نہیں ہے تو آپ حرام چیز بھی اتنی کھا سکتے ہیں کہ اپنی جان بچا لیں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر خیبر کی لڑائی کے بعد ان دونوں چیزوں کو حرام قرار دے دیا، تو جس نبی نے خود جائز قرار دیا تھا انہوں نے خود حرام قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ قیامت تک جو ہے گدھے کا گوشت حرام ہے، جب یہ جنگ ختم ہو گئی۔ اور ٹائم باؤنڈڈ نکاح جو ہے نا کہ بھائی تین ہفتوں کے لیے میں آپ سے نکاح کر رہا ہوں، تین مہینے کے لیے کر رہا ہوں، ایک سال کے لیے کر رہا ہوں، جس میں بھی کوئی وقت آ گیا تو یہ نکاح حرام ہے، اس کی شریعت نے اجازت پھر حرام کر دی۔ تو
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کی لڑائی کے بعد ان دو چیزوں کو حرام قرار دیا، بالکل صحیح ویلڈ احادیث اس پر موجود ہیں۔ اب فیوچر کی بے، یہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا، بے مستقبل اس کو کہا جاتا ہے، یعنی کہ کوئی ڈیٹ جو ہے نا فکس کر لیے، اب اس پر جی میں آپ کو یہ چیز بیچوں گا یا وہ کہتا ہے میں خریدوں گا۔ فار ایگزامپل مکان جو ہے وہ جنوری سے نا تمہارے ہاتھ میں سیل آؤٹ کر دوں گا، فروخت کروں گا۔ اب فیوچر سیل اسی وجہ سے جو ہے ناجائز ہوتی ہے، اس میں بھی یعنی کہ صحیح ویلڈ بے کے اندر وہ شامل نہیں ہوگی، اس کے علاوہ کسی کانٹریکٹ کے اندر اگر اس کو شامل کیا جائے تو وہاں پر پھر اس کو دیکھنا پڑے گا۔ جیسے ہم نے پڑھا تھا صحیح ہے، باطل ہے، فاسد ہے اور مکروہ ہے، تو صحیح بے کے اندر یہ والا سسٹم نہیں آئے گا کانٹریکٹ کا کہ ایک آدمی کسی کو مکان کرائے پہ بھی دے رہا ہے یا پھر اس کو سیل آؤٹ بھی کر رہا ہے، جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے، یہ اسٹیٹ ایجنسی والے کرتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے اس مہینے جو ہے نا ان کا حساب کتاب ختم ہو جائے گا، شفٹ ہو جائیں گے، سامان نکل جائے گا، تو پھر آپ پہلی تاریخ سے دوسری تاریخ سے یا تیسری کو آپ کو چابی مل جائے گی، تو پھر مکان آپ کے پاس ہوگا، یا آپ نے خریدا ہے تو ہم تین مہینے کا وقت لے رہے ہیں آپ سے، لیکن اس بے کو مطلب ویلڈ اور صحیح بے نہیں کہا جائے گا، یہ کانٹریکٹ ایک ڈفرینٹ ٹائپ کے اندر شامل ہوگا لیکن صحیح بے کے اندر شامل نہیں ہے۔ فیوچر کی بے کرنا یعنی کہ میں آئندہ جو ہے نا جنوری کے اندر آپ کو یہ چیز بیچ دوں گا، یہ چیز غلط ہے۔ اب دیکھو دو چیزیں ہیں، جتنی بھی ہمارے پاس جو ہے نا چیزیں ہیں موجود ہیں ہمارے پاس، وہ دو قسم کی ہیں، پہلی تو ہوتی ہے موویبل اور دوسری ہوتی ہے ان موویبل۔ یعنی کہ ایک چیز ہے جیسے یہ مثال کے طور پر موبائل ہے میرے پاس، میرے پاس پین ہے، یہ چیئر ہے، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک جگہ سے دوسری جگہ ہم لے کر جا سکتے ہیں، موو کر سکتے ہیں، بیگ ہے ہمارا، لیکن جیسے اقرا یونیورسٹی ہے اس کو تو موو نہیں کر سکتے، یہ ایک لینڈ ہے، یہ ایک زمین ہے، یہ ایک عمارت ہے، ٹھیک ہے، تو اس کو ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل نہیں کر سکتے، کسی کو نہیں اٹھا کے دے سکتے بھائی یہ آپ کو گفٹ ہے، لیکن اس چیز کو ہم دے سکتے ہیں۔ تو اب پوزیشن کی بات ہم کریں گے کہ قبضہ جو ہوتا ہے نا، پوزیشن کیسے کمپلیٹ ہوتی ہے اور کس طرح انکمپلیٹ ہوتی ہے، اور پوزیشن کتنے ٹائپس کی ہوتی ہے، دو قسمیں اس کی یہاں پر بتائیں گے۔ تو پہلی بات یہ سمجھنی چاہیے موویبل چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں کہ ان کو سیل آؤٹ کرنا کسی بھی بائر کا، اس پر جو ہے سیل آؤٹ کرنے کے بعد پوزیشن کمپلیٹ مکمل طور پہ قبضہ حاصل کر لینا یا دے دینا، یہ ضروری ہوتا ہے۔ اور اگر پوزیشن سے پہلے اس نے اس چیز کو بیچا ہے تو یہ پھر چیز جائز نہیں ہوتی ہے، یہ سیل جو ہے صحیح نہیں کہلاتی ہے، یہ اس کو ناجائز سیل کہا جاتا ہے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ جیسے لوگ بہت سی چیزیں فزیکلی بھی اور آن لائن بھی وہ ایسے بیچ رہے ہوتے ہیں اور ان کی پوزیشن کے اندر وہ چیز قبضے کے اندر موجود نہیں ہوتی ہے، تو اگر وہ موویبل چیزیں ہیں جو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر ہو جاتی، منتقل ہو جاتی، ان کی کمپلیٹ پوزیشن حاصل ہونا ضروری ہے، یہ بات آگے آ رہی ہے۔ اب یہ سمجھ لیں کہ ڈیفینیشن آف پوزیشن، ہینڈ اوور آف سبجیکٹ میٹر ٹو دی بائر بائی دی سیلر وداؤٹ اینی ریسٹرکشن ٹو یوز اٹ فریلی، یعنی کہ وہ آزادی کے ساتھ اس چیز کو یوز کر سکتا ہو۔ میں نے بتایا تھا دو اس کے اندر جو ہے نا پوائنٹس ہیں، جیسے یہ چیز ہے یہ مجھے میرے قبضے میں آ گئی، اب میری مرضی ہے میں اس سے فائدہ اٹھا لوں، پہلا فرسٹ پوائنٹ کہ میں اس سے کوئی بھی جو ہے نا نفع اٹھا رہا ہوں، پروفٹ مجھے حاصل ہو رہا ہے، میں اس کو استعمال کر رہا ہوں اپنی مرضی سے، یا میں اس میں جو ہے نا نقصان کر دوں، یعنی کہ میں نے اس کو اٹھا کے توڑ دیا، تو یہ مجھے اب کوئی نہیں پوچھ سکتا کیونکہ یہ کیا تھی، میری کمپلیٹ پوزیشن تھی، میری کمپلیٹ آنرشپ تھی، مکمل قبضہ بھی تھا اور مکمل میری ملکیت میں بھی تھی یہ چیز۔ جب یہ دو باتیں مجھے حاصل ہیں تو یہی ڈیفینیشن ہے پوزیشن کی، یعنی کہ کمپلیٹ پوزیشن مکمل قبضے کی، کہ ہینڈ اوور کوئی چیز کسی کو دے دی سبجیکٹ میٹر جو مبی ہے، جو یہ چیز ہے، ٹو دی بائر بائی دی سیلر، بیچنے والے نے خریدنے والے کو اس کے ہاتھ میں دے دی وداؤٹ اینی ریسٹرکشن، بغیر کسی شرائط کے، کوئی بھی شرط نہیں لگائی گئی، نہ خیار کی شرط لگائی گئی، نہ اس کے علاوہ کوئی ٹائم باؤنڈڈ کی، نہ فیوچر سیل، نہ کچھ بھی نہیں ہے،
और टू यूज इट फ्रीली, अब वो उसको आजादी से इस्तेमाल कर सकता है, चाहे गाड़ी है उसको इस्तेमाल कर रहा है अपना फायदा उठा रहा है, या उसको एक्सीडेंट कर दिया उसने, जाया कर दिया, जला दिया। तो ये दोनों चीजें उसको पॉइंट हासिल हो गए, यही डेफिनेशन ऑफ पोजीशन है कि उसने हैंड ओवर कर दी इस तरह के उसको कंप्लीट पोजीशन हासिल हो गई है। अब टाइप्स ऑफ पोजीशन वो दो हैं, फिजिकल पोजीशन और कंस्ट्रक्टिव पोजीशन। ये क्या चीज है, यानी कि फिजिकल होता है हकीकी हिस्सी कब्जा जिसको कहा जाता है। इसका मतलब क्या होता है कि देखें दो तरह से हमारे पास चीज जो है ना हमारे कब्जे में आ जाती है, जैसे मैंने आपको अभी बताया पोजीशन दो तरह से हमारे पास आएगी। एक इस तरह से आएगी कि फिजिकली वो चीज मेरे हाथ में आ गई है और अब उस चीज को मैं फायदा भी उठा सकता हूं और उस चीज का मैं नुकसान भी कर सकता हूं, ये दोनों चीजें मुझे इसके अंदर हासिल हो गई हैं। तो ये उसकी फिजिकल पोजीशन कहलाती है कि बिल्कुल जाहिरी तौर पर वो चीज बिल्कुल मेरे हाथ के अंदर आ गई है, मेरे पास मौजूद है और अब मैं उससे चाहे तो फायदा उठाऊं या चाहे तो मैं उसके अंदर कोई भी नुकसान कर दूं, ये दोनों बातें मुझे उसके अंदर हासिल हो गई हैं। ठीक है, ये है हकीकी और हिस्सी पोजीशन, यानी कि फिजिकल पोजीशन है। इसके बाद है कंस्ट्रक्टिव पोजीशन, इसकी मैं आपको वो भी दे देता हूं अभी आगे ना एग्जांपल भी आ रही है तो और ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। कंस्ट्रक्टिव पोजीशन इसका मीनिंग क्या है कि हम उस चीज को इस्तेमाल करने और उस पर तसर्रुफ करने में कोई भी चीज हमें रुकावट नहीं है। देखो दोनों में डिफरेंस है, फर्स्ट टाइप जो है ना उसके अंदर क्या होगा कि हम उस चीज को हम हमारी मिल्कियत में तो वो चीज आ गई लेकिन हम उससे फायदा नहीं उठा सकते, हम उसमें नुकसान नहीं कर सकते, ये उसके अंदर एक पॉइंट की बात है। और दूसरा जो हमारे पास कंस्ट्रक्टिव पोजीशन है इसके अंदर हम उससे फायदा भी उठा सकते हैं, उस चीज के अंदर हम नुकसान भी कर सकते हैं। देखें एक चीज का ना फिजिकली तौर पर मेरे कब्जे के अंदर आ जाना, इसकी एग्जाम्पल देखें आगे दे भी रहे हैं। मिसाल के तौर पर एक आदमी का इंतकाल हुआ, उसकी जो विरासत थी, इनहेरिटेंस थी, उसकी जो जायदाद थी सारी, वो उसके वारिसों को मिल गई, लेकिन उसने मरने से पहले ये शर्त लगाई थी, भाई ये जो मेरी इमारत है ना, जो मेरी बिल्डिंग है, विरासत की जो बिल्डिंग है मेरी मिल्कियत के अंदर, इसके अंदर जो है मेरे फलाने दोस्त हैं या कोई भी जो है रिश्तेदार हैं, वो लोग एक साल तक रहते रहेंगे, ये वो कहकर चला गया। जब वो कहकर ये बात चला गया कानूनी तौर पर, जवानी भी कह दिया तो शरीयत भी इस बात को मानती है, तो अब क्या होगा कि इसके इंतकाल के बाद ये जगह, ये लैंड, ये पूरी इमारत जो है, जो वारिसीन है ना, उन्हीं की पोजीशन के अंदर ट्रांसफर हो जाएगी, यानी कि उनको मुकम्मल उसका कब्जा हासिल हो जाएगा। लेकिन वो जो पोजीशन हासिल होगी वो पोजीशन कौन सी होगी, फिजिकल पोजीशन होगी, यानी कि कंस्ट्रक्टिव पोजीशन नहीं होगी। फिजिकल का मतलब क्या है कि जाहिरी तौर पर ये इमारत, ये जगह इन्हीं की होगी, ये उसके मालिक होंगे, लेकिन ये उसके अंदर रह नहीं सकते अभी एक साल तक। ये पॉइंट समझ आ रहा है, दोबारा समझाऊं है? देखो पोजीशन तो कंप्लीट, मतलब पोजीशन तो हासिल हो रही है लेकिन इनकम्प्लीट हो रही है इस फर्स्ट टाइप के अंदर। देखो दो तरह से हमें कब्जा हासिल होता है किसी भी चीज का ना, वो तो अलग बात है कि मूवेबल चीजें हैं या अनमूवेबल चीजें, वो अलग मसला है, लेकिन हमें किसी भी चीज का कब्जा पोजीशन दो तरह से हासिल होगा, एक होगा फिजिकली और दूसरा होगा कंस्ट्रक्टिव। अब ये मोबाइल है ना, इस पर मेरा कब्जा क्या है, कंस्ट्रक्टिव है, यानी कि मुकम्मल कब्जा है, ये मैं सही बे के साथ खरीद चुका हूं और इससे मैं फायदा भी उठा सकता हूं, नुकसान भी उठा कर सकता हूं इसमें। लेकिन अगर ये मोबाइल मेरे पास है, ठीक है, लेकिन इसको मैं इस्तेमाल नहीं कर सकता, लॉक करा हुआ है इसको, ठीक है ना, पासवर्ड इसमें लगा हुआ है, कुछ भी ऐसा है, तो मैं इसको भले तोड़ तो सकता हूं, तोड़ने के लिए तो लॉक मुझे नहीं रोकेगा, लेकिन मैं एक पॉइंट जो है ना, मैंने दो बातें बताई ना कि नफा उसका मैं हासिल कर सकता हूं, बेनिफिट्स, या मैं उसको डिस्ट्रॉय भी कर सकता हूं, तोड़ भी सकता हूं, ये दोनों चीजें मुझे हासिल होना जरूरी है। तो इससे मुझे एक पॉइंट हासिल नहीं है, यानी कि मैं इससे फायदा नहीं उठा सक रहा,
مجھے کوئی اس سے فائدہ حاصل نہیں ہو رہا, تو اس وجہ سے پھر یہ کیا ہو جائے گا, فزیکل میری پوزیشن ہوگی, کیونکہ میرے پاس چیز تو ہے لیکن میرا اس پر پوزیشن انکمپلیٹ ہے. انکمپلیٹ پوزیشن کا دوسرا نام ہی فزیکل پوزیشن ہے, یعنی کہ ظاہری مجھے چیز مل گئی ہے لیکن میں اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا پا رہا. گاڑی ہے مجھے مل گئی ہے لیکن مجھے چابی نہیں دی ہے, چابی بھی دے دی لیکن وہ لاک ہے, وہ چلی نہیں رہی. یا گھر مجھے دے دیا لیکن گھر میں جو ہے وہ تالے لگے ہوئے, کوئی لاک سسٹم لگا ہوا ہے, گھر کھل ہی نہیں رہا. تو قبضہ تو مجھے مل گیا, فائل بھی مل گئی, سب کچھ مل گیا, لیکن یہ میری پوزیشن کیا ہے, انکمپلیٹ فزیکل پوزیشن کہلائے گی. اور اگر وہ چیز مجھے کمپلیٹ حاصل ہو گئی, یعنی کہ مجھے چابیاں بھی مل گئی, لاک بھی مجھے پتا ہے, سب کچھ میں کھول سکتا ہوں ہر چیز, تو وہ ہے کنسٹرکٹیو پوزیشن. یعنی کہ حصی قبضہ کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے پاس سامان ہے نا, وہ پریکٹیکلی فزیکلی جس نے بھی خرید لیا ہے, یا ایجنٹ ہے کوئی وکیل ہے, اس کو میں نے ذمہ لگا دیا تھا, اس نے وہ لے کر آ گیا, اس کے قبضے میں آ گیا, ٹھیک ہے, گودام میں پہنچا دیا گیا وہ سارا سامان مال. اب میں اس کو جو ہے نا اپنی مرضی سے استعمال بھی کر سکتا ہوں, ضائع بھی کر سکتا ہوں, دونوں پوائنٹ مجھے حاصل ہو گئے. تو یہ ہے ہمارے پاس فزیکل پوزیشن, یعنی کہ اس کی ہمیں کیا ہوا, سوری فزیکل کہہ رہا ہوں, کنسٹرکٹیو پوزیشن, یعنی کمپلیٹ ہمیں پوزیشن حاصل ہو گئی. اور اگر وہ چیز ہمیں صرف انکمپلیٹ طور پر ہمارے پوزیشن کے اندر آ گئی, مکمل ہمارا قبضہ اس کے اوپر نہیں ہے, وہ چیز سے میں مکمل طور پہ اس کو استعمال نہیں کر سکتا, اس میں ایبسولیوٹ یوسیج نہیں کر سکتا. آگے دیکھو اس والی سلائیڈ میں سیکنڈ کنسٹرکٹیو پوزیشن, اس کا مطلب کیا ہے کہ اس چیز کو ہم استعمال کرنے, اس پر مکمل اس کو یوز کرنے کے لیے کوئی ہمیں پریونشن رکاوٹ ہے, کوئی بھی راستے میں کوئی چیز ہے اس کو ہمیں روک رہی ہے. تو فار ایگزامپل گھر کی ہمیں چابی نہیں ملی, قیمت کی ادائیگی کے بعد ڈیلیوری آرڈر جو ہوتا ہے ڈی او یہ ہمیں حاصل نہیں ہوا, اس کا مل جانا, تو اگر یہ چیزیں ہمیں نہیں ہیں ملی تو اب یہ کنسٹرکٹیو پوزیشن کہلائے گی. اب دونوں کے اندر چند پوائنٹس ہیں, اس کو بھی سمجھ لو کہ ان دونوں میں کیا کیا ہوگا. اب ہمارے پاس جو دیکھیں, سب سے پہلے تھا حکمی پوزیشن نا, کنسٹرکٹیو پوزیشن جو سیکنڈ والا ہے, سوری, اس میں کیا ہوتا ہے, جس کے اندر ہمیں کمپلیٹ پوزیشن حاصل نہیں ہو رہی ہے, اس میں پروفٹ اور لاس, رسک اینڈ ریوارڈز یہ ٹرانسفر ہو جائیں گے. یعنی کون سی صورت کے اندر, جس میں ہمیں کنسٹرکٹیو پوزیشن ہے نا, جس میں ہمیں کمپلیٹ پوزیشن حاصل نہیں ہو رہی, یعنی انکمپلیٹ پوزیشن ہے, چیز تو ہمیں مل گئی ہے نا اور اس کے اندر فائدہ حاصل کر لینا اور اس میں نقصان کر لینے کا حق بھی ہمیں مل گیا ہے, ہمیں حق تو حاصل ہوا ہے نا, ٹرانسفر تو ہوا ہے, بھلے ہم اس کو نہیں استعمال کر پا رہے وہ الگ مسئلہ ہے, لیکن اس کا ہمیں رائٹس ٹرانسفر ہو گئے. سیکنڈ, جتنی بھی اس کے اندر ایکٹیویٹیز ہیں اس کا بھی ہمیں رائٹ حاصل ہو جائے, یہ بھی اس کے اندر ہوگا. اسی طرح جو پریویس اس کا مالک ہے, یعنی کہ جس کو ہم کہیں گے مالک کو کیا بولتے ہیں, اس کی آنر, ٹھیک ہے نا, جو پریویس آنر ہے اس کی انٹرفرینس اس کے اندر بالکل ختم ہو جائے, یعنی کہ اب وہ اس چیز کو استعمال نہ کر سکے, نہ وہ اس چیز کو روک سکے, نہ اس کے اندر اس کا کوئی عمل دخل باقی رہے. فار ایگزامپل سیل آؤٹ کیا گھر کو, ٹھیک ہے نا, اب مالک کا اس کے اندر گھر میں سامان جو ہے وہ رکھا ہوا ہے, اگرچہ چابی کیس لاک ہر چیز ہینڈ اوور کر دیا, لیکن وہ اس کا سامان جو ہے نا اسٹور میں یا کہیں ایک جگہ اس نے ڈمپ کیا ہوا رکھا ہوا ہے, تو اب بھی یہ کنڈیشن کیا ہوگی, غلط ہوگی, کہ اس کا چونکہ ابھی بھی مداخلت باقی ہے, وہ اپنا سامان کی وجہ سے آ جا سکتا ہے, اپنے سامان کی فکر کرے گا, اپنا سامان اٹھانے کے چکر میں پڑے رہے گا, تو ابھی تک اس کا تصرف, اس کا مداخلت اس گھر کے اندر موجود ہے, اس چیز کے اندر موجود ہے, تو اب بھی یہ کیا نہیں ہوگا, کنسٹرکٹیو پوزیشن میں شامل نہیں ہوگا. جب وہ مکمل اس کو ہینڈ اوور کر دے, اپنا سامان ہر چیز ہٹا لے, تو پھر یہ کمپلیٹ کنسٹرکٹیو پوزیشن ہے.
अच्छा, जो सामान उसने परचेज किया है, खरीदा गया सामान बाय के दीगर सामान से अलग कर दिया गया, यानी गोदाम में बहुत सारा उसका माल पड़ा हुआ है, इसने उसको जो है ना ये एक लाट है वो पूरी बेच दी है, लेकिन अभी वो दूसरी लाटों के साथ जो है पड़ी हुई है, रखी हुई है, अभी तक उसको अलहदा नहीं किया गया, प्रोमिनेंट जिसको कहा जाता है, बिल्कुल सेपरेट कर दे, बिल्कुल अलग थलग कर दे और वहां से उससे अलग करके हटा दे। तो जब तक ये वो काम नहीं करेगा तब तक ये भी कंस्ट्रक्टिव पोजीशन में नहीं शामिल है। इनमें से अगर कोई भी पॉइंट नहीं पाया जाएगा ना तो फिर ये बै क्या हो जाएगी, फासिद हो जाएगी, क्योंकि कंस्ट्रक्टिव पोजीशन के लिए भी इन शराइत का होना जरूरी है। इन केस ऑफ लूजिंग एनी वन ऑफ देम कंडीशन सेल विल बी वॉइड, तो वो फासिद की बै के अंदर शामिल हो जाएगी। मूवेबल थिंग्स जो है, यानी कि जिनको हम मनकूली अशिया कहते हैं, एक जगह से जो दूसरी जगह कोई भी चीज लेकर जाई जा सकती है, इनमें पोजीशन की फर्स्ट कंडीशन जो है ना इम्पोज्ड है, यानी कि हिस्सी और हकीकी कब्जा, जो हमारे पास कौन सी टाइप है, हकीकी और हिस्सी कब्जा, यानी कि फिजिकल पोजीशन। फिजिकल पोजीशन क्या थी, जाहिरी तौर पर मुझे कब्जा हासिल हो गया, लेकिन उसमें मैं कोई फायदा या नुकसान, कोई एक चीज या दोनों चीजें नहीं कर सकता हूं। अब इनके जब ऐसी चीज है जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो सकती है, जा आ सकती है, मूवेबल थिंग्स हैं, तो उनमें सबसे पहले क्या होगा कि उस चीज का पोजीशन हासिल होना जरूरी होगा। अगर वो इमूवेबल चीजें हैं, जैसे जायदाद, प्रॉपर्टी, लैंड वगैरह है, इनमें दूसरी सूरत यानी कि हुक्मी कब्जा, कंस्ट्रक्टिव पोजीशन का एतबार होगा, यानी कि जो चीजें एक जगह से दूसरी जगह जाने वाली हैं, इनको हम ऐड करेंगे किस कंपाउंड के अंदर, जो हमारे पास फर्स्ट टाइप है, कौन सी वाली, जिसको हम कह रहे हैं फिजिकल पोजीशन के अंदर, जिसमें इनकम्प्लीट भी पोजीशन हमें हासिल हो रही है। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि जो मुंतकिल मूवेबल चीजें हैं इसको हम सेकंड टाइप यानी कंस्ट्रक्टिव पोजीशन के अंदर शामिल कर दें मुकम्मल तौर पे, जिसमें हमें फायदा भी नहीं हम उठा सक रहे उस चीज से, उसमें नुकसान भी नहीं कर सकते, और हम वो मूवेबल थिंग्स हैं, जैसे मोबाइल है, तो इसको हम सेकंड टाइप के अंदर, यानी कि जो कंस्ट्रक्टिव पोजीशन है कंप्लीट, जिसके अंदर हमें पोजीशन हासिल हो जाती है, उसमें इस तौर पे शामिल नहीं कर सकते कि जी कंप्लीट पोजीशन भी मिल गई और आप इससे फायदा और नुकसान या कोई भी एक चीज इसमें से हासिल नहीं है आपको, तो ये नहीं हो सकता। फिर इसके उलट कर लें बिल्कुल एंटी, यानी कि जो इनमूवेबल थिंग्स हैं, जैसे लैंड है, जायदाद वगैरह है, ये चीजें, तो ये किसके अंदर शामिल होंगी, कंस्ट्रक्टिव पोजीशन के अंदर, यानी कि जिसमें क्या होता है कंप्लीट पोजीशन हासिल होती है, मुकम्मल कब्जा। तो इन इस तरह की इन मूवेबल चीजों के अंदर हम इनको शामिल नहीं कर सकते, ऐड नहीं कर सकते किस कंपाउंड के अंदर, फिजिकल पोजीशन के अंदर, कि भाई आपको जाहिरी तौर पर तो कब्जा हासिल हो गया है लेकिन नफा नुकसान आप इससे नहीं उठा सकते, तो हम इसको फिजिकल पोजीशन में ऐड कर दें, ऐसा नहीं होगा। ये तो करना ठीक है कि भाई ये जायदाद आप ही की पोजीशन में, आप ही के कब्जे में, आप ही के नाम पर जारी है और आप ठीक है इसमें अभी नहीं रह सकते क्योंकि वसीयत है कि इसमें अभी एक साल तक ये लोग फायदा उठाएंगे, उसके बाद ये आपके जो है ना अंडर आ जाएगी, आप इससे फायदा उठाएं, नफा उठाएं, नुकसान करें, जो भी आपकी मर्जी है, लेकिन ये कंपाउंड में किसमें ऐड की जाएगी, कंस्ट्रक्टिव पोजीशन में। देखें हम एज अ मुस्लिम मुसलमान जो है ना, हमारे यहाँ इस्लाम ने हमें ये बताया कि अपनी हर आदमी को वसीयत लिखकर रखनी चाहिए, ये उस पर लाजमी है, फर्ज है। तो एक आदमी ने अगर वसीयत को पहले से अपनी जिंदगी में ही लिखा हुआ ही है ना, तो उस पर अमल किया जाता है, और उसके जो माल है उसके अंदर 1/3 के अंदर जो है ना इम्प्लीमेंट होती है वसीयत, यानी कि एक आदमी की बहुत जायदाद है, अब वो सारा माल की वसीयत नहीं कर सकता कि भाई मेरी सारी जायदाद ही जो है वो आप चैरिटी कर देना,
ایسا نہیں ہوتا. ون تھرڈ میں ہوگا یعنی کہ جو اس کی جائیداد کا تیسرا حصہ ہوگا اس میں وصیت امپلیمنٹ ہوگی, باقی میں نہیں ہوگی, کیونکہ شریعت دوسرے کو بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہتا. اور اگر اس نے وصیت نہیں لکھی ہے, اب وہ زبانی کہہ رہے ہیں, تو زبانی کہنے کا اعتبار بھی دیکھا جائے گا کہ کس وقت زبانی کر رہا ہے وہ. اگر تو وہ موت کے قریب قریب ہے, اس کو بالکل پکا ہو گیا کہ اب میں مر رہا ہوں, تو اب یہ جو زبانی بولے گا تو اس کا اعتبار نہیں ہے شرعاً. لیکن وہ صحیح حالت میں تھا, ابھی کوئی اتنا موت کے چانسز بھی نہیں تھے, کوئی کنفرمیشن بھی نہیں تھی, تب اس نے زبانی بولا تو اس کو مانا جائے گا. تو جب وہ کہہ رہے تو کسی کو چاہیے کہ اس کو لکھ دے کہ بھائی آپ یہ وصیت کر رہے ہیں, ٹھیک ہے میں نے لکھ دی, آپ اس پہ سائن کر دیں, دست انگوٹھا لگا دیں, جو بھی ہے, تو وہ وصیت بھی ویلڈ ہوگی. تو شریعت اسی لیے کہتی ہے کہ لکھ لیا جائے تو وہ زیادہ بہتر طریقہ یہی ہے. اور وصیت جو ہے وہ ون تھرڈ کے اندر چلتی ہے. اچھا آپ دیکھیں آگے, اب کیا پوزیشن کین بی کنفرم بائی دیس ایکٹیویٹیز. یہ جتنے بھی کام ہیں نا, ان سے کیا ہوگا کہ قبضہ حاصل ہونا سمجھ میں آ جائے گا کہ بھائی یہ کام کریں تو اس سے پتا چل رہا ہے کہ قبضہ مل گیا. جیسے بائی کنزیومنگ اور یوزنگ دی سولڈ گوڈس, ایک چیز کسی نے خریدی اور اس کو استعمال کر لیا تو یہ قبضہ کہلائے گا, کیونکہ اس چیز کو استعمال کر لینا یا توڑ دینا, خراب کر دینا, اس میں خرابی پیدا کر دینا, یہ دونوں باتیں میں نے آپ کو بتایا اس بات کی نشانی ہوتی ہے کہ آپ کو پوزیشن مل گئی ہے. اسی طرح اس چیز کو ڈسپوز کر دیا, ڈسٹروائے کر دیا, نقصان کر دیا, ضائع کر دیا, یہ بھی اس بات کی نشانی ہوگی کہ آپ نے وہ چیز خرید لی ہے. جیسے فار ایگزامپل مال میں سے ایک بندے نے کوئی بھی چیز اٹھائی, کوئی کراکری اٹھائی مثال کے طور پہ, برتن اٹھایا, اب وہ اٹھا کر جو ہے نا لے کر آ رہا ہے کاؤنٹر کی طرف اور اس سے گر گیا, ٹوٹ گیا, ٹھیک ہے, یا کاؤنٹر پہ اس نے رکھا تو ٹوٹ گیا, بریک ہو گیا, کچھ بھی مسئلہ ہو گیا, تو اب یہ اس کا قبضہ کہلائے گا. یہ نہیں بول سکتا بھائی نہیں یہ تو میں نہیں خرید رہا تھا. تو شرعاً جو ہے اس کو اب اس چیز کے پیسے دینے چاہیے کیونکہ اس نے اس چیز کو خریدا ہے. ایک طرح سے جب اس نے اٹھا لی تو یہ اس کو قبضہ مل گیا. اب اس کی ذمہ داری تھی کہ اس چیز کو ذرا طریقے سے سنبھالے, یعنی کہ اس میں کوئی نقصان نہ کرے. اسی طرح اس نے مال میں سے کوئی آئس کریم اٹھائی اور ریپر کھول کے بچے کو پکڑا دی, وہ کھا رہا ہے. اب اینڈ پہ جب کیشیئر ادھر پہنچے تو انہوں نے بولا بھائی یہ تو ریپر ہے صرف, اس کے تو ہم پیسے نہیں دیں گے. تو ایسا نہیں ہوگا. جب آپ نے اس چیز کو استعمال کر لیا یا اس میں نقصان کر دیا تو ایسا ہے جیسے آپ کا قبضہ پوزیشن اس پہ حاصل ہو گئی, اب آپ نے اس کے پیسے پے کرنے. خریدی ہوئی چیز کسی کو اس نے بیچ دی یا تحفہ دے دی یا صدقہ کر دی, وہیں سے اس نے ایک جو ہے سینڈ کی بوتل اٹھائی یا عطر اٹھایا اور اس کا دوست ساتھ میں تھا, وہ خریداری کر رہے تھے, اس نے اپنے دوست کو گفٹ کر دی, یار یہ بہت اچھی ہے یہ میری طرف سے تم رکھ لو. تو یہ بھی اس بات کی نشانی ہے کہ بھائی پوزیشن اس نے لے لی, حاصل کر لی, اب یہ اس کے پے کرے گا. اسی طرح بھائی نے نا سبجیکٹ میٹر کو خریدار کے بیگ میں ڈال دیا, یعنی کہ جو بیچنے والا آدمی تھا نا اس نے وہ چیز اٹھا کے اس کے شاپر میں ڈال دی, بیگ میں ڈال دی, اس کے ہاتھ میں پکڑا دی کہ یہ آپ خرید لیں لے لیں. تو اب بھی یہ چیز کیا کہلائے گی, ایک طرح سے جب اس نے پکڑ لی اپنے ہاتھ میں لے لی, اگر تو اس کو نہیں لینی تو لیتے ہی رکھ دے واپس, اور اگر لے لی اس نے تو یہ بھی اس کی پوزیشن کہلائے گی, یعنی کہ اس نے گویا کہ اس پر قبضہ کر لیا. اسی طرح اگر by delivery of sold items to buyer premises whether it home godown, اگر خریدار کے گھر تک ایک چیز پہنچا دی گئی, اس کے گوڈام کے اندر پہنچا دی, تو یہ بھی کیا کہلائے گا, پوزیشن کہلائے گی کہ بھائی گویا کہ انہوں نے اس چیز کے اوپر قبضہ کر لیا ہے اور اس چیز کو گویا کہ خرید لیا ہے. اب دیکھیں پوزیشن کین ناٹ اپیئر بائی دیس ایکٹیویٹیز, یہ جتنے بھی کام ہیں ان سے قبضہ حاصل ہونا ثابت نہیں ہوگا کہ بھائی آپ کو پوزیشن مل گئی, اگر یہ کام بھی ہو جائے تب بھی. بائی پٹ آن دی سولڈ آئٹم ٹو بائر ایز ٹرسٹ, بائی نے چیز خریدار کے پاس امانت ہی رکھوا دی, یعنی کہ اس سے ہی اس نے وہ چیز لی اور کہا یار یہ آپ ذرا سنبھال کے رکھیں امانتاً, تو میں ابھی ضروری کام سے جا رہا ہوں, واپسی میں آپ سے لیتا ہوا چلوں گا.
जैसे होता है दुकानदारों से लोग खरीद लेते हैं, यार ये तो भारी सामान है, मुझे आगे भी काम है, तो मैं वापसी में आपसे ले लूंगा। अब ये गोया पोजीशन नहीं हुई, ये उसको जो बायर है बेचने वाला है क्लेम नहीं कर सकता। अगर इसने उसी से लेके उसी के पास ही रखवा दिए अमानतन, तो ये अभी तक कब्जा नहीं हुआ। अगर उसने उसको जाया करा तो उसको खुद से देनी पड़ेगी इसको वो चीज दूसरी, ठीक है ना। तो इससे पोजीशन नहीं साबित होती है। इसी तरह बाय प्लेगिंग इट टू दी बायर, खरीदार के पास ही उसने गिरवी रखवा दी, यार ये जो है ना अभी तो मेरे पास जो है वो आपके जो चीज मैंने पहले ली थी उसके पैसे मेरे पास है नहीं, तो ठीक है ये सामान मैंने लिया है ना आपसे, ये आप गिरवी के तौर पर रख लें, या उसके साथ कोई और मामला कर रहा था तो उसने गिरवी के तौर पर ये चीज उसके पास रखवा दी, तो इस चीज को रखवाने के ऊपर भी अब इसको कब्जा उसका हासिल नहीं है, पोजीशन नहीं है, क्योंकि इसके कब्जे में वो चीज नहीं है इस वक्त, जो सेलर है उसी के पास ही मौजूद है, तो इसका कब्जा नहीं कहलाएगा उस पर। इसी तरह बाय यूजिंग और कंज्यूमिंग इट बाय सेलर हिमसेल्फ, बाय ने खुद इस्तेमाल कर ली, यानी कि इसने खरीदी और उसको पकड़ाई या दिखाई तो वो खुद ही उस चीज को इस्तेमाल करने लग गया, या खाने की चीज थी तो खाने लग गया, तो ये भी पोजीशन नहीं कहलाएगी, कब्जा नहीं कहलाएगा, ठीक है। उसने उस चीज को खोल दिया तो इसने तो इजाजत दी नहीं थी, तो अगर उसने कोई ऐसा अमल भी करा तो इससे भी क्या होगा, पोजीशन कंफर्म नहीं होगी। इसी तरह देखें कि हर चीज का कब्जा उसकी नेचर के एतबार से होगा, ऐसी चीजें जिन पर हिस्सी कब्जा हो सकता है ना, उनमें हुक्मी कब्जा मोतबर नहीं होगा। और इसी तरह जैसे गाड़ी के महज कागजात देने से कब्जा मुकम्मल नहीं होता है, एक आदमी ने पूरी फाइल ही पकड़ा दी तो चीज तो दी नहीं ना, गाड़ी नहीं दी, घर की पूरी फाइल दे दी, लेकिन घर जो है वो इस वक्त तक उसने उसके हवाले नहीं किया है, तो उससे भी क्या नहीं होगा भाई, कब्जा नहीं कहलाएगा। ये यानी कि गोया के कंप्लीट पोजीशन हासिल नहीं हुई, जब तक के वो गाड़ी भी हवाले ना कर दे, उसकी चाबी भी डिलीवर ना कर दे, तब तक नहीं होगा। इसी तरह कब्जे का बुनियादी मकसद जो होता है ना, वो होता है नफा और नुकसान, ठीक है ना, यानी कि उसका यूसेज फॉर प्रॉफिट, यानी कि उससे कोई भी एक बेनिफिट हासिल कर लेना, या फिर उसके अंदर कोई भी नुकसान कर देना, यानी कि जमान और मुनाफा ये मुंतकिल हो जाना, ट्रांसफर हो जाना। शरण जिस चीज का जमान इंसान ना उठाए उसका नफा भी नहीं उठा सकता। आमतौर पर ऐसा ही होता है कि एक चीज का जब मैं फायदा नहीं उठा सकता तो उसमें नुकसान कैसे करूंगा, यानी कि मुझे एक चीज मिल तो गई है लेकिन मैं उससे फायदा ही नहीं उठा पा रहा, तो मैं उसमें नुकसान क्यों करूंगा। यानी कि एक पॉइंट अगर मुझे हासिल नहीं हो रहा तो दूसरा पॉइंट भी आमतौर पर अक्सर चीजों में हमें हासिल नहीं हो रहा होता। अगर नुकसान करने का पॉइंट हासिल हो जाए तो नफा का पॉइंट हासिल नहीं हो रहा, तो दोनों चीजें जमान और नफा, इसको कहा जाता है अरबी में नफा और नुकसान, अगर ये दोनों चीजें मुझे हासिल नहीं हो रहे तो फिर गोया के ये पोजीशन मुझे हासिल नहीं हो रही है। इसी तरह आगे देखें सेल ऑफ राइट्स, हाँ अच्छा अभी क्या टाइम हुआ है, 10 बजे, चलो ब्रेक ले लो 15 मिनट, फिर आधा घंटा, चले 10:30 पे हम करते हैं, क्योंकि आज वो भी है ना, हमें प्रेजेंटेशन भी लेनी है, क्विज भी है, 10 नंबर का क्विज है, पेपर का पैटर्न भी बताऊंगा इंशाल्लाह, कोई जिस चीज का होगा वो आपके फायदे की चीज है, आपके मिड की तैयारी हो जाएगी अगर क्विज देंगे तो इंशाल्लाह।
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیا نام کے ابھی جو ہیں آپ لوگ؟ مدیحہ مجیب جی. اور آپ کا؟ ہاں مریم اور مدیحہ. نہیں لگا سکتا آج کوئز ہے. اچھا چلے سر میسج دیکھیں, مجھے فارورڈ کر دو میں دیکھ لیتا ہوں. سر میں آپ کو سنا دیتی ہوں, کین یو آسک سر فار لیو, آئی ایم ان ہاسپٹل رائٹ ناؤ ایمرجنسی. ہاں تو لیو تو دے دیتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. آئی کڈ گیو مائی کوئز نیکسٹ کلاس وہ اینڈ ٹیل ہم دیٹ آئی ول سبمٹ دی رپورٹس اف نیڈڈ. کیا بولوں سر؟ ان کو کہتا میں نے فارورڈ کر دیا ٹیچر کو نا. مدیحہ اور مریم, ہاں مجھے فارورڈ کر دو. مدیحہ مجیب اور مدیحہ, مدیحہ مجیب اور آپ کا کیا بتایا؟ مریم. نیکسٹ کلاس میں تو پیپر ہے, اس سے آگے دیکھتے ہیں. اصل میں یہ تو پیپر کی پریپریشن کے لیے تو میں نے, ہاں بیفور مڈ جو ہے نا لاسٹ ہے. یہی تو اسٹوڈینٹس نہیں نہیں بیفور مڈ سیون سیشن ہوتے ہیں. ہاں بیفور مڈ یہ لاسٹ ہے, مڈ سے پہلے. اب نیکسٹ اس میں الیون کو آپ لوگوں کے پیپر سے تو اسٹارٹ ہو رہا ہے مڈ. نہیں میرا نشان میں پوچھ لوں گا, اگر سیشن ہوا تو پھر ہم کنٹینیو کریں گے, ورنہ ہاں 11 سے ہے نا مڈ اسٹارٹ ہوگی. چلو میں کنفرم کر لوں گا کیونکہ ہمارے آج 7 سیشن کمپلیٹ ہو گیا. وعلیکم السلام. کوئز تو ہم آج ہی لیں گے کیونکہ وہ جو ہے نا پیپر پریپریشن بھی ہے, دوسرا یہ کہ وہ پیپر پیٹرن بھی بتانا ہے میں نے ابھی نا. کیوں تیاری نہیں ہوگی, تو ریگولر کلاس ہے اس میں. چلو خیر ہے, ہو جائے گی, سب تیاری ہو جاتی ہے وقت پہلے سے. جو ہے نا تھوڑا سا تیار ہونا بھی چاہیے بندے کو, یہ چیزیں آتی ہیں تو پھر ہی تو تیاری ہوتی ہے. ٹاپک آپ کا مڈ پیپر ہے, مڈ ٹرم کا, اسی کی تیاری کرانی ہے اصل تو. اچھا کہاں تھے ہم؟ اچھا یہ تھی حقوق کی خرید و فروخت. ہاں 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 کر دیں, ان کو بتا بھی دیں, کوئی وہ نہیں. اچھا سیل آف رائٹس یہ بات ہو رہی تھی ہماری نا. دیکھیں ایک پیور رائٹس ہیں جن کو ہم کہتے ہیں جو مطلق رائٹس کہلاتے ہیں, عربک میں اس کو کہا جاتا ہے مطلق حقوق نا. ان سے مجردہ بھی کہتے ہیں ان کو, یعنی کہ وہ چیزیں جو سبجیکٹ میٹر بن سکتی ہیں یا نہیں بن سکتی ہیں, اس میں ڈیٹیل ہے. اب سب سے پہلے دیکھیں تین چیزیں ہیں. ایک ہماری بہت زیادہ موسٹ امپورٹنٹ نیڈ ہوتی ہے, بہت زیادہ ضروری چیزیں ہوتی ہیں, تو انسان کے وہ حقوق جو کہ بہت ضروری ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے نمبر پہ آئیں گے. یعنی کہ جو شریعت نے کسی نقصان اور ضرر سے بچانے کے لیے ان حقوق کو لازم کیا ہے, جیسے دیکھیں سب سے پہلا حق ہے حق کے شفا کا. یہ کیا کہلاتے ہیں؟ یہ رائٹس ہیومن رائٹس کے اندر حق کے شفا یہ نیبر ہوڈ میں آتے ہیں, یعنی کہ جو آپ کے پڑوسی ہیں. ایک انسان جس جگہ پہ رہ رہے اس کے آس پاس اس کے پڑوسی رہتے ہیں. قرآن تو بتاتا ہے کہ آپ کے چار طرح کے پڑوسی ہوتے ہیں. جب آپ کسی مقام پر ہیں, اپنے ہوم لینڈ جگہ پہ رہتے ہیں اپنے علاقے میں, تو آپ کے ارد گرد جتنے 40 گھر ہیں چاروں سمت میں, یہ آپ کے پیور نیبرز کہلاتے ہیں. سیکنڈلی یہ ہے, اس میں ایک ڈفرینٹ اسکول آف تھاؤٹس ہیں, مختلف اس میں ان کی آرائے ہیں اپنے اپنے دلائل کے ساتھ.
वो कहते हैं कि जहां तक अजान की मोहल्ले की मस्जिद की अजान की आवाज जाती है वो सारे आपके पड़ोसी हैं। बास कहते हैं पहले चूंकि मस्जिद की दीवारें नहीं ऊंची होती थी और मुअज्जन या मुकब्बिर जो होता था ये तकबीर कहने वाला या फिर जो इकामत कहने वाले अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ये जोर से बुलंद आवाज में जब नमाज खड़ी होती है तो इकामत कही जाती है, वो कहते हैं इसकी आवाज जहां जहां तक जाएगी जिन जिन घरों में वो सारे पड़ोसी हैं आपस में, ठीक है ना, या तो आपके आगे पीछे और राइट लेफ्ट ये सीधे हाथ उल्टे हाथ वाले 40-40 घर ये आपके पड़ोसी हैं। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने नबी अलैहिस्सलाम से पूछा, या रसूल अल्लाह मेरे दो पड़ोसी हैं, आप मैं किसके घर में तोहफा भेजूं या खाना भेजना चाहती हूँ, कौन ज्यादा हकदार है? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसका दरवाजा तुम्हारे दरवाजे से करीब तर है वो तुम्हारा सबसे करीबी पड़ोसी है। तो ये होते हैं नेबर्स, इनके बड़े हुकूक हैं। सहाबा ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने हक बतलाए पड़ोसियों के कि हमें इस बात का शक होने लगा कि शायद जो है इनहेरिटेंस जो विरासत के मामलात है उसके अंदर भी पैसे के मामले में भी इनका अमल दखल हो जाएगा हमारे साथ, हमें ऐसा लगने लग गया। इतने ज्यादा इनके राइट्स हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम के पास लाए और आप अलैहिस्सलाम ने हमें बताए, तो ये एक बहुत बड़ा हक है जिससे हम लोग ना आशना है, हमें पता ही नहीं है, जो हक के शुफा कहलाता है आपके पड़ोसी का हक, उसमें एक सबसे बड़ा हक शुफा का ये है जो अगर कोई एक आपके पड़ोस वाला घर वाला या आप हैं तो आप उसके पड़ोसी हैं, आप अपना घर सेल आउट करना चाहते हैं बेचना चाहते हैं तो आप उसकी परमिशन के बगैर नहीं बेच सकते, विदाउट नेबर परमिशन आप उसको सेल आउट नहीं कर सकते अपने घर को, ये शरीयत ने उसको हक दिया है। शरीयत क्या कहती है कि आप सबसे पहले उससे पूछेंगे कि भाई मैं अपना घर बेचना चाहता हूं क्या आप खरीदना चाहते हैं, वो कहते हैं जी बिल्कुल मैं खरीद लेता हूं, क्या प्राइस है मार्केट वैल्यू या जो भी प्राइस उन्होंने लगाई है उस कीमत पर, अगर ये सबसे पहले उस बात का हकदार है कि ये उसको खरीद ले आप सबसे पहले उससे पूछेंगे, ये कानून भी है पाकिस्तान के लॉ में कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है ये बाकायदा, अगर कोई इंसान बगैर उनकी परमिशन के, हमारे यहाँ तो आमतौर पे लोगों को इन कानून का पता ही नहीं है, इस शरीयत का इल्म ही नहीं है, तो यही हक वो बता रहे हैं शरीयत के मुताबिक के देखें जो सब्जेक्ट मैटर आपका घर है ना जो आप बेचना चाह रहे हैं ये आप विदाउट नेबर परमिशन सेल आउट नहीं कर सकते क्योंकि शरीयत ने उसको हक के शुफा का हक दिया है, ये अगर आपने उसने उसको यूज कर लिया भले आपने उसको बेच भी दिया हो सही बह के साथ भी तो वो सही बह नहीं कहलाएगी क्योंकि इसका हक था आपने उसको कैसे बेचा ये आपकी आखिरत में पकड़ होगी। और उसके पीछे बहुत सारे राज हैं क्योंकि एक बंदा है वो किस मसलक का है, उसका पड़ोसी जो है वो जिसको आप बेच रहे हैं घर वो अब उसका पड़ोसी बन जाएगा, वो पता नहीं किस मसलक का इंसान है किस अंदाज का बंदा है, वो इस कम्युनिटी में इस माशरे में इस जगह इस मोहल्ले में रहने के का हक भी रखता है नहीं रखता है, तो बड़े मसाइल होते हैं इसीलिए शरीयत ने ये चीजें रखी हैं। सेकेंडली क्या है कि वो हुकूक जो शरीयत ने किसी फायदे के पेश नजर ना साबित किए हैं जैसे हक के किसास है, यानी कि जो हुदूद और ताजीरात के अंदर शामिल होता है कि भाई एक इंसान ने किसी इंसान को जरर पहुंचा दिया नुकसान पहुंचा दिया जिस्मानी नुकसान पहुंचाया उसको उसने जो है कत्ल कर दिया या उसका हाथ पैर तोड़ दिया काट दिया या उसको जो है चोट पहुंचा दी, तो शरीयत कहती है कि भाई ये हुकूक असलिया कहलाते हैं। तो अब क्या होगा राइट ऑफ हेयरशिप सेकेंड है विरासत का, अच्छा इसमें क्या होगा कि वो उसका हक के किसास हासिल करने का शरान मजाज रखता है यानी कि उसके लिए जायज है कि भाई इसने जो है हमारा एक बंदा कत्ल किया है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपने चचा हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के जब उनको कत्ल किया शहीद किया गया जंग के अंदर बदर में तो नबी अलैहि सलाम ने कसम उठाई कि मैं 70 काफिर इनके बदले में कत्ल करूंगा और उनका मुसला भी करूंगा क्योंकि इनका भी मुसला किया गया यानी कि हाथ पैर नाक कान सब काट दिए गए, तो अल्लाह ताला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेज दिया और कहा कि नहीं आप जो हक के किसास है ना
हमने आपको इस मकसद के लिए नहीं भेजा बदले लेने के लिए, हमने आपको इस्लाम और दीन फैलाने के लिए भेजा। आप अल्लाह के रसूल हैं, नरम मिजाज है, तो आपको इतना हक हासिल है, इतना राइट है कि उन्होंने आपका एक सहाबी शहीद किया है तो आप उनका उसके बदले में एक ही इंसान कत्ल कर सकते हैं, ठीक है ना, इस चीज के आपको राइट है। तो ये कहलाता है किसास, यानी कि खून का बदला खून होना। तो आंख का बदला आंख है, कान का बदला कान है, इसी तरह जो भी बॉडी पार्ट उन्होंने नुकसान जिस कदर पहुंचाए उसका रिटर्न किसास में उतना ही है। विरासत है, राइट ऑफ हेयरशिप, एक आदमी मर जाता है तो ऑटोमेटिकली उसकी विरासत जो है इसकी ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है वारिसों को, जो भी उसके पीछे उसके औलाद है, उसकी बीवी है, उसकी वालदा है, तो उनको जो है ना ये विरासत कहलाती है, ये ट्रांसफर हो जाती है। तो ये हक क्या है, अल्लाह की तरफ से हुकूक असलिया के अंदर दाखिल होते हैं। हुकूक उरफिया क्या कहलाते हैं, मार्केट नॉर्मेलिटी के अंदर जो प्रैक्टिस के अंदर इस्तेमाल हो रहे। आमतौर पर बाजार के अंदर जब भी आप जो है वो मिसाल के तौर पर मोबाइल अगर खरीदते हैं तो आमतौर पर नया मोबाइल जब खरीदेंगे तो वो डब्बे में पैक होगा। वो ये नहीं करेगा जी उसने नया मोबाइल आपने खरीदा तो डब्बे से निकाल के आपको मोबाइल दे दिया, डब्बा रख लिया। तो ये मार्केट के अंदर ये प्रैक्टिस नहीं है। नॉर्मली प्रैक्टिस ये है कि आप भाई डब्बे के साथ और शॉपर के अंदर वो आपको करके देगा ब्लैक कलर के ताकि वो नजर नए हालात के हिसाब से। तो ये मार्केट की का एक अंदाज है। अगर आप उससे कहते हैं भाई मुझे ब्लैक शॉपर में डाल के दो, वो कहता है नहीं जी हमारे पास तो ब्लैक शॉपर ही नहीं है। आप कहते हैं भाई मैं नहीं खरीद रहा मोबाइल, आप रख लें, पैसे मेरे वापस दे। तो ये आप कर सकते हैं, शरण आपको इस चीज की इजाजत है, क्योंकि वो ऐसी चीज है कि हमारे हालात हमारे कराची वालों के अलग ही वक्रे ही माशाल्लाह स्टाइल है। तो यहां पर इस चीज की बहुत ज्यादा जरूरत है कि आपको भाई काले शॉपर में देना पड़ेगा ताकि अगले को नजर ना आए और वो चुरा ना ले, ठीक है ना। तो एक शॉपर के ऊपर आप पूरा ये 10,000 का, 20,000 का, 50,000 का, लाख का मोबाइल छोड़ सकते हैं कि भाई मैं नहीं खरीदा आपके पास शॉपर ही नहीं है। वो उसकी जिम्मेदारी है कि वो अरेंज करके आपको शॉपर में और डब्बे के साथ ही देगा। तो ये नॉर्मल प्रैक्टिस है मार्केट की, ये हुकूक उर्फिया कहलाते हैं कि आपके माशरे के अंदर जो अंदाज चल रहा है, एक फ्रिज आप खरीद रहे हैं तो वो जाहिर है एक डब्बे में पैक होगा, खुला नया फ्रिज नहीं कोई आपको पकड़ा देगा भाई ये ऐसी ले जाओ डब्बे खत्म हो गए डब्बे नहीं है हमारे पास। तो आप बोलेंगे भाई ऐसा नहीं होता, आप इसको पैक करें, मतलब फॉर्म लगाएं साइडों पे, डिलीवरी आपको आ रही है वो एक जो है ऐसी चीज है जो कहीं टकराई फेंकी तो टूट सकती है, तो उसको की पैकिंग, ये एक हमारे माशरे में मार्केट के अंदर रिवाज है आमतौर पर उसको सही अंदाज में पैक करके और फिर जो है ना डिलीवर किया जाता है। तो ये उसकी जिम्मेदारी में आएगा। इन राइट्स को हुकूक उर्फिया कहा जाता है। अब देखें फर्स्ट टाइप जो है ना ये हुकूक मबी नहीं बन सकते, सब्जेक्ट मैटर नहीं बनेंगे, यानी कि हुकूक जरूरिया जो है क्या थे ये कि किसी को के नुकसान को बचाने के लिए हक के शुफा हासिल होना, क्योंकि उसका पड़ोसी का नुकसान है, आपने किसी गैर मुस्लिम को दे दिया वो घर बेच दिया, अब ये बेचारा मुसलमान है वो गैर मुस्लिम है, वो उधर पूजा पाठ आवाजें अपने वो बाजे बजाएगा और घंटियां बजाएगा तो ये परेशान होगा बेचारा ये मुसलमान है इसको परेशानी होगी। तो ये उसका हक है, ये हक जो है ना सब्जेक्ट मैटर नहीं बन सकता। कोई ये कहे कि जी ठीक है आप घर बेच तो रहे फलाने काफिर बंदे को या जिसको भी, लेकिन जी मैं फिर अपना हक छोड़ने के लिए जो है ना आप मुझे इतने पैसे दे दें, तो इसने गोया अपने उस राइट को क्या बना दिया सब्जेक्ट मैटर और उसको बेच रहा है, उसका रिटर्न ले रहा है ना एक्सचेंज में, यानी कि मैं अपना हक छोड़ने का आपसे मुआवजा ले रहा हूं, जो हमारे माशरे में इस वक्त राइज है, इसको रिश्वत कहा जाता है और ये गुनाह का काम है। इसी वजह से शरीयत ने देखा इन चीजों से रोका है कि आपके वो राइट्स सब्जेक्ट मैटर मबी नहीं बन सकते जिसको आप बेच दें। ये पॉइंट समझ में आ गया नहीं समझ आया भाई, मैं हम दोनों पड़ोसी हैं तो मुझे शरीयत ने हक दिया मैं अपना घर बेच रहा हूं, तो शरीयत इनको हक देती है कि मैं सबसे पहले इनसे पूछूंगा भाई मैं अपना घर सेल आउट कर रहा हूं क्या आपकी परमिशन है, ये कहते हैं जी ठीक है मेरी इजाजत है आप बेच दें किसी को भी, लेकिन जो मेरा हक है ना
कि सबसे पहले मुझे खरीदना था आपका घर, तो मैं तो खरीद नहीं सकता हूँ, लेकिन मैं अपना हक छोड़ने के लिए आप मुझे जी 10,000 रुपए दे दें, मैं 10 बरदार हो जाऊंगा अपने हक से। या एक बीवी है, एक बंदे की शादी हुई है, वो अब बेचारा शोहर ने दूसरी शादी करनी है, तो वो अपनी पहली बीवी को समझाता है, वो कहती है भाई ठीक है तुम मुझे जो है ना 10 लाख रुपए दे दो फिर करो दूसरी शादी। तो यानी मैं अपना हक इजाजत का जो है ना आपको देने का, हालांकि शरीयत ने इजाजत नहीं रखी, लेकिन ये बेचारा अच्छा शरीफ बन रहा है, तो ये चाह रहा है कि एतमाद में लेके अपनी पहली बीवी को और फिर मैं दूसरी शादी करूं। तो कागजों में भी निकाहनामे में भी उन्होंने ये ऑप्शन रखा हुआ है, सालसी कौंसिल से आप दूसरी शादी करने के लिए परमिशन पहले लेंगे। तो ये क्या कहती है कि भाई मैं ठीक है आपको इजाजत देती हूँ, मुझे आप 10 लाख रुपए दे दें या भले 1 लाख रुपया, जो भी ये तय करती है। तो अपना जो ये राइट हक छोड़ने का रिटर्न ले रही है ना, तो ये अपने हक को यहां पर क्या बना रही है, मबी सब्जेक्ट मैटर बना रही है, यानी कि बेच रही है ना अपना हक। समझ रहे हैं ना इस पॉइंट को, ये पॉइंट समझा रहा हूं। तो अपने हक को आप बेच नहीं सकते, मबी सब्जेक्ट मैटर नहीं बना सकते, ये पॉइंट समझा रहे हैं यहां पर। सेकेंडली क्या है कि इन हुकूक के दूसरी किस्म के हुकूक मबी तो नहीं बन सकते, लेकिन ये उसके विड्रॉवल जो है ना हो सकते हैं, उसका इवज रिटर्न जो है ना लिया जा सकता है। सेकेंड कौन से राइट्स है, देखें शरीयत ने किसी फायदे के पेश नजर हक के किसास रखा है, हक के विरासत रखा है, यानी कि एक आदमी ने किसी कबीले के या किसी कम्युनिटी के दूसरे बंदे को दूसरे इंसान को कत्ल कर दिया, अब शरीयत कहती है भाई खून का बदला खून है, लेकिन शरीयत ने इस बात का ऑप्शन भी दिया है कि भाई अगर वो माफी मांगते हैं तो आप उसको माफ भी कर सकते हैं, और आप चाहें तो उसका रिटर्न इवज भी ले सकते हैं, विड्रॉ भी कर सकते हैं, और आप उसको गोया उस हक को मबी बना के उसका रिटर्न ले सकते हैं। इस चीज की इजाजत हमें कुरान हदीस ने दी है। जैसे अरब मुमालिक में अभी भी वाकया हुआ, एक बड़ा प्रिंस है बादशाह है, उसके बच्चे से शादी के अंदर जो है वो गन चला रहा था, तो एक बंदे को लग गई गोली, गलत लग गई और वो मर भी गया वहां, हालांकि उससे गलती से लगी, लेकिन हथियार ऐसा था कि उसको आप ऐसे आम लोगों में इस्तेमाल नहीं कर सकते, कानून इसकी उनकी भी इजाजत नहीं देता उनके यहां। तो भले गलती से मरा लेकिन नशे में था जाहिर है, तो अब उसका किसास के बदले में उसको कत्ल किया गया, जब उसका ऑर्डर हो गया सब हो गया, तो अब उसके खानदान वाले चूंकि रईस लोग थे तो वो बताते हैं कि औरतें भी बच्चे भी, ये अरबों के यहाँ कानून है, वो घुटनों के बल बैठ जाते हैं बिल्कुल अपनी इज्जत वो करने के लिए ना, कि यार हमें माफ कर दो, हमारे बच्चे को उसमें किसास में कत्ल नहीं करने दो, सर कलम करते हैं। बताते तश्तरियों के अंदर वो हाथ में ऐसे जो बड़ी होती है ना उनके अंदर उन्होंने हीरे जवाहरात लेकर बच्चे भी बिठा दिए कि भाई ये सब सोना चांदी ले लो रिटर्न में और माफ कर दो। तो उनके पास ऑप्शन था, सेकेंड पार्टी के पास, वो अगर चाहते तो विदड्रॉ कर देते या उसका इवज लेकर उस मामले को खत्म कर लेते। तो किसास के बदले में उस पर रिटर्न हासिल किया जा सकता है। वो कौन से हुकूक हैं, ये कहलाते हैं हुकूक असलिया, जैसे किसास है, ऐसी विरासत का मामला है कि विरासत के अंदर क्या हो सकता है, विरासत के अंदर भी ये हो सकता है कि भाई एक वालिद का इंतकाल हुआ, उसके 5 बच्चे हैं, अब 5 बच्चों में से एक या दो ऐसे हैं जो बहुत अच्छे वेल सेटल्ड है, अच्छा कमा रहे हैं, अच्छा हिसाब किताब है, 2-3 बच्चे ऐसे हैं जो गुर्बत गरीब हैं या उनका अच्छा गुजारा नहीं है, तो अब ये अपना हिस्सा छोड़ देते हैं, विदड्रॉ कर देते हैं, कहते हैं भाई हमें तो जरूरत नहीं है, माशाल्लाह अल्लाह का बड़ा दिया हुआ है, जो आप हमारे भाई हैं बहने हैं आप लोगों का ज्यादा जरूरत है, तो हमारा हिस्सा भी आप लोग ले लें, हमारे तरफ से परमिशन इजाजत है। तो ये किया जा सकता है, शरीयत ने इसकी इजाजत दी है। या फिर वो उलट इस तरह भी कर सकते हैं कि भाई जो है ना इस घर के अंदर वालिद के नाम घर है, वालिद का इंतकाल हो गया, अब 5-6 भाई बहन हैं, तो उन्होंने बाकी बहन भाई अपने अपने घरों में है, और इधर जो है ना 1 या 2 भाई या बहन रह रहे हैं इस घर में, तो वो कहते हैं भाई हम आपको ना जितना हिस्सा आपका बनता है ना उतने पैसे दे देते हैं, घर में आप हिस्सा ना लें,
आप उसका इवज रिटर्न हमसे इस तरह ले लें और घर छोड़ दें। तो अगर वो इसके ऊपर भी एग्री कर लेते हैं तो ये भी ठीक है, जायज है, शरीयत ने इसकी इजाजत दी है, चाहे वो कंपनसेशन ऊपर नीचे जितना भी उनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, इस घर के अंदर हर एक का हिस्सा 1-1 करोड़ निकल रहा था, लेकिन वो 50-50 लाख पे राजी हो गए म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से, तो ये जो रिटर्न भी उन्होंने ले लिया तो ये भी एग्रीड प्राइस के साथ जायज है। तो इस तरह के उस सेकेंडली हक को भी छोड़ देना जायज है। इस तरह देखें, हक के शुफा है, इसको ना बेचा जा सकता है ना ही इसको कोई इवज लिया जा सकता है। हक के साथ और विरासत को बेचा तो नहीं जा सकता, लेकिन उनका इवज लिया जा सकता है, यानी कि इस हक को हम किसी और को नहीं बेच सकते, किसी और को सेल आउट तब भी हम इस सेकंड पॉइंट के अंदर का टाइप के अंदर भी नहीं कर सकते। अच्छा, विथड्रॉ भी कर सकते हैं इसमें। अच्छा, थर्ड ये है राइट ऑफ ट्रांजिशन, जैसे राहदारी के जगह होती हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे ये हुकूक को बेचा भी जा सकता है और इनको इवज भी दिया जा सकता है। देखें, इधर पाकिस्तान में भी ऐसे बहुत सी जगह हमने खुद भी देखी हैं, लोग क्या करते हैं कि उनकी कोई जगह है, ठीक है, जमीन है, वो उस जमीन को जो है ना लोगों के हवाले कर देते हैं, गांव वालों को दे दिया, शहर वालों को, इलाके वालों को, कम्युनिटी वालों को दे दिया, जी आप इस पर कोई भी काम करना चाहते हैं तो हमारी जगह हाजिर, आप करें। किसी ने अपने घर के साथ जो है कोई नलका लगवा दिया, कोई टैंकी लगवा दी ठंडे मीठे पानी की, ठीक है, कोई गली रास्ता नहीं था शॉर्टकट, तो उसने अपने घर का थोड़ा सा रास्ता छोड़ के उधर से गली बना दी कि भाई लोग आसानी से नमाज के लिए मस्जिद शॉर्टकट हो जाएगा, यहां से निकल के मेरे घर के रास्ते से जा सकते हैं, उसने सेपरेट एक रास्ता छोड़ दिया। ये जगह क्या कहलाती है, इनको राइट ऑफ ट्रांजिशन, राहदारी राइट्स कहा जाता है, कि लोगों के लिए आपने ना रास्ता बनाने के लिए या उनके इस्तेमाल के लिए, उनके फायदे के लिए, आपने नफे के लिए कोई अपनी जगह जो है ना दे दी, कोई चीज अपनी दे दी। तो इस चीज को आप अगर कल को फॉर एग्जांपल चाहते हैं, आपकी मजबूरी हो गई, आपको जरूरत पड़ गई, तो आप अपनी उस जगह या उस चीज को सब्जेक्ट मैटर बना के किसी दूसरे को बेच भी सकते हैं, क्योंकि भाई मेरी जमीन है, मेरी जगह है, मेरी टैंकी है, मेरा लगाया हुआ जो है वो कुआं, खोदा हुआ कुआं है, मेरा फलाना बनाया हुआ रास्ता है, तो ये उसकी ओनरशिप है कंप्लीट, इसकी मर्जी है, ये चाहे तो कल को उसको बेच भी सकता है, इसका हक उसको हासिल है, उसका रिटर्न भी वो हासिल कर सकता है, जायज है। वो राइट्स जिन हुकूक की सेल जायज है, उनके वैलिडिटी की चार शर्तें हैं, यानी कि जिनको हम सेल आउट कर सकते हैं इन तीन टाइप्स के अंदर पीछे जो मैंने बताई। देखें, करेंटली जो फर्म साबित शुदा हो, मुस्तकबिल से मुतालिक ना हो, यानी कि जिनका राइट हक जो है ना प्रेजेंट में इस वक्त मुझे हासिल है, ऐसा नहीं है कि मुझे आगे जाकर उसका हक हासिल होगा, उसकी कंप्लीट ओनरशिप मिलेगी, अभी वो इनकम्प्लीट मेरी ओनरशिप है। तो जिन चीजों को, जिन हुकूक को यहां पर सेल आउट किया जा सकता है, उनके लिए इन रिक्वायरमेंट्स का होना जरूरी है। सबसे पहले वो इस वक्त करेंटली मेरे पास जो है ना कंप्लीट ओनरशिप के साथ हो, और ओरिजिनल सिर्फ दफे जरर के लिए ना हो, जैसे हक के शुफा है, उसका इवज लेना फिर जायज नहीं होगा। यानी क्या मतलब, देखो हकीकत में वो हक मेरा ही बनता हो, जैसे हक के शुफा में हमने आपको बताया कि आप हक के शुफा के अंदर जो पड़ोसी है, जब आप अपना घर बेच रहे हैं तो पड़ोसी अपना हक छोड़ने के लिए आपसे कोई इवज नहीं मांग सकता, रिटर्न नहीं मांग सकता, तो वो आपको नुकसान पहुंचाने के लिए कि भाई ये मेरा पड़ोसी है, ये अपना घर बेचकर जा रहा है, तो ऐसे कैसे बेच के जाएगा, अब मेरी कोई उससे लड़ाई है, कोई जो है वो उससे मेरा नाराजगी है या कोई भी मसला है, तो अब उसको नुकसान पहुंचाने के लिए ये क्या करता है कि भाई जो है ना आप अपना घर बेच तो नहीं, जिसको बेच रहा है ना, अब उसको इधर की इस घर की जो है ना बुराइयां, मोहल्ले की बुराइयां, फलानी चीज की ये वो इस तरह के काम जो है ना वो कर रहा है, और या उनसे जो है ना कोई रिटर्न हासिल करना चाह रहा है कि भाई आप खरीद रहे हैं तो ऐसे तो खरीद नहीं सकते, आपको पहले
हमारी ये कम्युनिटी है या ये जगह है फलाना है, आपको जो है ना ये इतनी फीस जमा करानी पड़ेगी, ऐसा करना होगा, वैसा करना होगा, ये शराइत पूरी करनी होंगी, तो इस चीज की इजाजत भी शरीयत ने नहीं दी है, ये नुकसान पहुंचाने के लिए कि इसका वो कॉन्ट्रैक्ट ना हो सके, उसको रोकने के लिए भी कोई मामला कर रहा है, तो इस चीज की भी शरीयत ने इजाजत हरगिज नहीं दी है। ये पॉइंट समझ में आया नहीं आया? क्या समझ में आया? मुझे तो आया ही नहीं समझ। मैंने समझाया और मुझे ही नहीं समझ आया। क्या समझ आया तुम लोग? मुझे तो नहीं ये पॉइंट समझ आया, बताओ। देखो ये सेकंड पॉइंट है ना, हक असलन साबित हो, सिर्फ दफे जरर। दफे जरर का मतलब ये होता है कि नुकसान से बचने के लिए, मिसचीवनेस मिसचीवियस के लिए ना हो। जैसे हक के शुफा, प्रीम पेंशन, प्रेम्पशन इसको बोलेंगे ना, इसका एवज कंपनसेशन लेना जायज नहीं है। वही पॉइंट है जो मैंने पहले ही समझाया आपको, इसी को इन्होंने रिपीट ही किया यहां पर। अच्छा, थर्ड क्या है? यहां पर तो कट गया ये, इसमें सही आएंगे ना। थर्ड ये कि वो हक काबले ट्रांसफरेबल होना हो, अगर वो अनमूवेबल है ना, जैसे किसी प्रोग्राम में शिरकत का हक। देखो एक आदमी ने, कोई शादी हो रही है उसके यहाँ या और कोई प्रोग्राम हो रहा है, उसने आपको जो है वहां पर मधु किया, यानी कि आप उसके यहाँ गेस्ट हैं, आपको उसने कार्ड दिया है, आपको ये हक दिया है कि आप उसकी बेटी की शादी में उस प्रोग्राम के अंदर, बहरिया कैंपस वाले जो घूमने जा रहे हैं उसके अंदर आप शामिल हो सकते हैं क्योंकि आप फैकल्टी के बंदे हैं। आपने अपना वो पास उठा के अपने दोस्त को दे दिया कि यार मैं तो जा नहीं सकता, तुम चले जाओ। तो अब यूनिवर्सिटी वाले जब वो आएगा तो पूछेंगे ना, भाई आप कौन है? ऐसे तो नहीं वो इसको राइट को हासिल कर सकता, भले उसके पास पास भी मौजूद है, उसके पास एंट्री की वो कार्ड भी मौजूद है, लेकिन वो नहीं जा सकता क्योंकि यूनिवर्सिटी उस प्रोग्राम अरेंज करने वाले लोग उसको नहीं ये हक देते, वो तो अपने लोगों को हक दे रहे थे ना वो, तो ये हक, हाँ ये राइट वो ट्रांसफर नहीं कर सकता किसी दूसरे को। उसके लिए पूरा तरीके कार है, अगर इदारा इजाजत देता है या वो बंदा खुद इजाजत देता है। जैसे जिसको यूं कहा जाता है कि किसी ने आपकी जो है ना दावत करी और आप अपनी मर्जी से उस दावत में अपने साथ और भी किसी को ले गए, तो इसकी तो शरीयत भी इजाजत नहीं देती है। बात समझ आ रहे आ रही है? उसको तुफेली कहा जाता है अरबी में। इस पर पूरा वाकयात भी है, बहुत सारे अरबों ने किताबों में भी लिखे हैं, इस बंदे को तुफेली कहते हैं। तो ये हक ऐसा है जो ट्रांसफरेबल नहीं होता। फोर्थ ये है कि जो एज मार्केट नॉर्मेलिटी, जो मैंने आपको बताया कि जितने भी एसेट्स हैं, गुड्स हैं, इनकी डीलिंग जो आम तौर पर मार्केट के अंदर होती है, जिस अंदाज में होती है, जिस तरह से, जिन शराइत के साथ होती है, तो उसी तरीके से उन्हीं शराइत के साथ उनको भी हम पूरा करेंगे। अब ये आगे चंद चीजें हैं, गुडविल वगैरह, ठीक है, ट्रेडमार्क, इसी तरह जो बाज कंपनीज के अपने लोगोस होते हैं, उनकी निशानियां होती हैं, लेबल्स होते हैं, जो उनका मोनोग्राम होता है, इस तरह की चीजें, किसी कंपनी का एक नाम होता है, एक उनका यूआरएल एड्रेस होता है, या कोई भी ऐसा स्पेसिफिक निशान, कोई भी अलामत सिंबल जो खास उसी को स्पेसिफाइड करता है कि यार ये निशान जो है ना उस कंपनी का है, ये ट्रेडमार्क उस जो है ना फर्म का है, ये लेबल जो है ना उनका है, जो उस चीज की तरह, वो चीज जो वो लेबल है वो उस खास एक इदारे की तरफ जो हमें निशानदेही कर रहा है, तो उन चीजों का हक जो होता है ना, ये खुद ब खुद उसी कंपनी को हासिल होता है। वो अपनी मर्जी से चाहे तो उसको सेल आउट कर सकते हैं, उनकी मर्जी के बगैर कोई उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। उसके लिए दो पॉइंट हैं। फर्स्ट ये है कि अगर तो वो रजिस्टर्ड नहीं है, उनका मोनोग्राम, उनका लेबल, लोगो, उनका कोई भी ट्रेडमार्क, कोई भी ऐसी निशानी, अगर उन्होंने उसको रजिस्टर्ड कानूनन नहीं करवाया हुआ है, उसको फिर कोई यूज करता है, इस्तेमाल करता है या आगे सेल भी कर देता है, तो उसके लिए ऐसा करना जायज है। लेकिन अगर उन्होंने बाकायदा
उसको रजिस्टर्ड करवाए हुए, उसकी फीस जमा कराते हैं, इस तरह के मामलात हैं, तो फिर उसकी परमिट किसी को हासिल नहीं होगी, कोई उस लोगों को, उस ट्रेडमार्क को, उस निशानी को यूज नहीं कर सकता, ना उसको आगे सेल आउट कर सकता है। ये पूरी फिर डिटेल है, इसको यहाँ देख लेना, यही पॉइंट्स है जो मैंने आपको दो तीन समझा दिए। इसी तरह देखो स्टॉक मार्केट, जो बाजार के अंदर एक हिस्स चल रहे होते हैं, जिनको वो कहा जाता है शेयर्स कहा जाता है, इनके खरीदो फरोख्त के जितने भी मामलात हैं ना, ये खियारात की बे ऑप्शन सेल भी कहलाती है, इसको कहते हैं। इसका मतलब यह है किसी शख्स का खास शेयर्स को मखसूस एग्रीड प्राइस पर मखसूस एग्रीड मुद्दत तक के लिए खरीदने या बेचने का हक हासिल करना। यानी कि आपको पता है कि देखें शेयर्स एक मुकम्मल जो है ना जॉइंट वेंचर पूल होता है, मनी पूल, उसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे लोगों ने अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ होता है और उस मनी पूल से हर एक अपने इन्वेस्टमेंट की प्रॉफिट जो होता है परसेंटेज वाइज वो हासिल कर रहा होता है। उसके अंदर आपको इस बात की इजाजत दी जाती है कि भाई इतने शेयर्स जो हैं वो पेंडिंग हैं, आप अगर परचेज करना चाहते हैं खरीद लें, आपकी मर्जी, आप जितने चाहे खरीद लें उनमें से। तो हर बंदा जिस एग्रीड प्राइस के ऊपर उन शेयर्स को परचेज करता है उतना उसको परसेंटेज वाइज प्रॉफिट हासिल हो रहा होता है। इस तरह की बे ये ऑप्शन सेल कहलाती है। इसमें इन शराइत का पाया जाना जरूरी है। सबसे पहले शेयर्स को मखसूस मुद्दत तक खरीदने का हक हो, यानी कि आपने जो एक अरसे तक, मिसाल के तौर पे आप उसको 6 महीने तक खरीदना चाहते हैं, भाई 6 महीने तक ये मेरे पास शेयर्स रहेंगे, तो ये ऑप्शन आपके पास हो। सेकेंड, शेयर्स को मखसूस मुद्दत तक बेचने का भी हक आपको हासिल हो कि भाई इन्हीं 6 महीने के अंदर मैं इनको सेल आउट भी कर सकता हूं, मेरी मर्जी है। अगर ये ऑप्शन नहीं मिलता तो ऑप्शन की सेल करना जायज नहीं होता। इसी तरह स्ट्रेडल ऑप्शन, शेयर्स को मखसूस मुद्दत तक खरीदने बेचने दोनों का हक हासिल होना, ये क्या कहलाता है, स्ट्रेडल ऑप्शन इसको कहते हैं। ये हक दर हकीकत रिपील ऑफ मिसचीवियस के लिए है, इसलिए उनका खरीदना बेचना दोनों नाजायज होंगे। अगर मिसाल के तौर पर आप किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए उसकी कंपनी के शेयर्स खरीदते हैं, ऐसा भी होता है इन शेयर्स के मामलात के अंदर, जब आपने किसी को डाउनफॉल करना होता है ना, तो फिर क्या किया जाता है कि जब शेयर्स जो है वो सस्ती कीमत पर हो तो उनको उठा लिया जाता है, और जब वो ऊपर कीमत पे अगर जा रहे हो तो उनको पहले ही बेच दिया जाता है ताकि वो ज्यादा ऊपर ना जाए। ये भी नुकसान पहुंचाना होता है कंपनी को, क्योंकि क्या होता है कि जिस चीज की मार्केट के अंदर रोलिंग ज्यादा होगी ना, उसकी कीमत आम तौर पे दुनिया के अंदर कम की जाती है, लेकिन पाकिस्तान में माशाल्लाह बड़ी खसूसियत है, पाकिस्तान को हासिल है कि इधर उसकी कीमत बढ़ा दी जाती है। बात समझ रहे हैं? इसीलिए हमारे यहाँ माशरे में आमतौर पर लोग क्या मशहूर करते हैं कि भाई अब इस चीज को खरीदना छोड़ दो, जब आप छोड़ देंगे तो वो खुद ब खुद उसकी प्राइस नीचे आ जाएगी। तो इसी तरह शेयर्स कंपनीज को भी नुकसान पहुंचाने के लिए बहुत से लोगों का टारगेट यही होता है कि भाई इस कंपनी को हमने नुकसान पहुंचाना है, तो नुकसान वो उनकी चीज को खरीद कर देखें इस तरह से भी पहुंचाते हैं। तो ये भी करना, ये अगर वो इस मामले के लिए इस पॉइंट की वजह से वो ऐसा करते हैं तो इसको शरीयत नाजायज कहती है। इसका तो उन्हीं को खुद पता होता है कि हम क्या मामला कर रहे हैं। अब आगे देखें इकाला। इकाला क्या है? इन वर्ड्स, यानी कि रिटर्न पॉलिसी। नबी अलैहिस्सलाम ने देखें सबसे पहले जो बिजनेस किया ना, आपको पता होगा इस वाक्य का, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 23-24 साल की उम्र में अपने चचा के साथ बिजनेस ट्रिप पर गए सबसे पहले, तो आप अलैहिस्सलाम ने उस ट्रिप पर जो बिजनेस किया वो क्या था, कौन सा बिजनेस किया था पता है आपको? ट्रेडिंग जो करी, तो किस माल की, किस किस्म की आपने ट्रेडिंग करी? नहीं पता, जो कबाड़ का माल होता है, स्क्रैप। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्क्रैप का काम किया और उसके अंदर
आपने दो पॉलिसीज यूज करी। सबसे पहली पॉलिसी जो थी ना इकाला की थी, यानी कि रिटर्न पॉलिसी। वो क्या होता है कि एक चीज जो आप मुझसे खरीद रहे हैं ना वो आप मुझे रिटर्न कर सकते हैं विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शंस, बगैर किसी शर्त के। आपने मुझसे जो भी चीज खरीदी है वो सेम एज इट इज आप मुझे उसी प्राइस को मुझसे रिटर्न ले लें और मुझे वापस कर दें बगैर शराइत के। ये कहलाता है इनवर्ट पॉलिसी, यानी कि रिटर्न पॉलिसी इसको कहा जाता है। लेक्सिकली मीनिंग रफअल अक्द, यानी मामले को खत्म करना। एक चीज सही कॉन्ट्रैक्ट के साथ, सही बे के साथ हमने मामला करा और फिर थोड़ी देर बाद या कुछ अरसे बाद वो चीज आकर परचेजर जिसने मुझसे खरीदी थी मुश्तरी ने उसने आके मुझे रिटर्न कर दी। उसने मुझे आके बोला भाई ये मैंने आपसे मोबाइल लिया था 60,000 का डब्बा पैक, तो ये मैंने चलाया है 2-3 महीने हो गए लेकिन मुझे मतलब समझ नहीं आ रहा, अच्छा नहीं लग रहा, तो ये काइंडली आप वापस ले लें। तो इस दुकानदार ने बोला भाई बिल्कुल शौक से लाए, दे दे वापस दे दे। तो उसने वापस लिया और 60,000 इसको वापस दे दिए। बात समझ रही? तो ये क्या कहलाता है? इकाला पॉलिसी, रिटर्न पॉलिसी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पे यही पॉलिसी यूज करी कि भाई जो भी चीज मुझसे तुम लोग खरीद के लेके जा रहे हो मर्जी आपकी, जब चाहे आकर मुझे रिटर्न कर देना। इस वजह से आपका बिजनेस स्क्रैप का बहुत तेजी से एक ही दिन के अंदर उठा। और दूसरी शर्त जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाई ना वो ये लगाई कि भाई अगर आप उधार पे भी खरीदना चाह रहे हो ना ले लो। और ये दोनों बातें हमारे यहां कोई भी बिजनेसमैन नहीं करता। बात समझ में आ रही है? उधार पे कोई भी नहीं आपको कोई चीज बेचेगा। और इकाला रिटर्न पॉलिसी पे पहले लिखा हुआ होता है उधार मना है, ठीक है, नकद बड़े शौक से उधार अगले चौक से, और लिखा हुआ होता है कि जी खरीदा हुआ माल रिटर्न वापस नहीं किया जाएगा। और अगर उसमें कोई नुक्स आ गया या कोई ऐसा मसला हो गया फिर तो बिल्कुल भी नहीं करते। फिर भी नखरों के साथ, शराइत के साथ, और काउंटर भी अलग है, लाइन में खड़े हो जाओ, इंतजार कर लो, ये कर लो, वो कर लो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसीलिए बिजनेस, जितने भी बिजनेसमैन वहां थे वो आपको देखकर हैरान रह गए कि आप दीगर बिजनेसमैन अपना माल एक दफा भी नहीं पूरा बेच पा रहे थे और उन्होंने दिन में 3 दफा उस तरह बेच दिया, तो वो हैरान रह गए आपके चचा भी। इसी तरह हजरत खदीजा के जो असिस्टेंट थे उन्होंने भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करी हजरत खदीजा के सामने, और इस तरह हजरत खदीजा ने उनको पैगाम निकाह भी दिया था। तो इकाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अकाला मुस्लिमन अकालहुल्लाहु असरतहु, गोया अल्लाह भी फिर उसके साथ यही मामला करेंगे अगर वो बंदों के साथ ऐसा करता है। गॉड विल फॉरगिव दिस सिंस, अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ कर देंगे। क्योंकि जो बंदा रिटर्न ले लेता है ना चीज, तो अल्लाह उसके कारोबार में वैसी बरकत डाल देते हैं। तो बोथ पार्टीज म्यूचुअल कंसेंट के साथ ये मामला कर लेती हैं। ये फर्ज नहीं है वापस लेना, लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। सब्जेक्ट मैटर इकाला के वक्त मौजूद होना ये जरूरी है, कंसिडरेशन समन मौजूद होना जरूरी नहीं है। वो भले वो पैसे खर्च कर चुका है लेकिन उसको पैसे मिल जाएंगे रिटर्न। इकाला प्रीवियस समन पर ही होगा, किसी पेशगी या उसके इकाला के अलावा किसी चीज के साथ दुरुस्त नहीं होगा। यानी कि जितने पैसों पर खरीदी थी ना चीज उतने पर ही रिटर्न किया जा सकता है। बाय पर इकाला लाजिम है, जरूरी है, जरूरी नहीं है, इख्तियारी है, ऑप्शनल है। वो चाहे तो उसको इकाला कर ले, रिटर्न कर ले, अगर वो किसी वजह से मना भी कर दे तो उसको गुनाह नहीं होता। ठीक है ना, बस यहीं तक हम रखते हैं इंशाल्लाह। इसके बाद खियारात हैं, जो ऑप्शंस की बे होती है ये हम बाद में भी पढ़ लेंगे तो मसला नहीं है इंशाल्लाह। चलो भैया वो क्विज दे दो, अपलोड कर रहा हूँ। हाँ नहीं आया तो अच्छी बात है ना, कम कम स्टूडेंट्स का चेक करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्लास में कंफर्म नहीं है ना, अल्लाह की बंदी। वो मुझे कंफर्म करना पड़ेगा क्योंकि आज हमारी 7th क्लास है, 7 सेशंस होते हैं।
भले क्लास हो जाए कोई मसला नहीं है। तैयारी के लिए तो करवा रहा हूँ, और किस लिए। क्वेश्चन नंबर 3 आगे हैं इसमें, ये है क्वेश्चन नंबर 3। बड़ा कन्ने नजर आ रहे सही। क्वेश्चन नंबर 2-3 ये है, क्वेश्चन नंबर 1 ये है। आगे बैठ जाओ, आगे आ जाओ, आगे आ जाओ, पीछे से नजर नहीं आएगा। फिर 10 मिनट में हो जाएगा, ज़्यादा लेंदी नहीं लिखना है आपने, आंसर शॉर्ट ही लिखना है, 3-4 लाइनों का लिखना है बस, बहुत है। 3 है ये क्वेश्चन, 3 है हाँ, इसका ये पार्ट भी है ना। आगे बैठ जाओ जिसको नज़र नहीं आ रहा। नजर नहीं आ रहा तो आगे बैठ जाओ, आगे। ग्रुप 3 अभी मौजूद है जिनकी प्रेजेंटेशन है। ग्रुप 3 तक तो मैंने टॉपिक दिया हुआ है, ग्रुप 4 से फिर अब मैं दे दूंगा इंशाल्लाह। अभी तो फिर मिड है ना, मिड के बाद। ऊपर कर दूं, ये है क्वेश्चन 1। पेपर में जब भी इस तरह लिखा हो ना 1-2, तो फिर आपको 1-2 इस तरह ही डालना चाहिए, ABCD नहीं लिखना चाहिए। और क्वेश्चन के मार्क्स देखा करो, नंबर कितने नंबर गए, उस हिसाब से उतना आपने मटेरियल लिखना है। जैसे 4 नंबर का है ना,
तो बस ये इसमें आपने तीन तीन चार चार लाइनें लिखो बहुत है। ड्रॉ करने का मतलब ये है कि आपने जैसे जकात ऊपर लिखा, फिर उसके नीचे टाइप्स एरो देके बना दी इस तरह से, ऐसे ही छोटा सा स्ट्रक्चर बना दो बस मैप नुमा।
क्वेश्चन नंबर थ्री का फर्स्ट पार्ट, व्हाई है ये F की जगह Y, Y contract of marriage different from other contracts. वो दो तीन पॉइंट लिख दो जिनमें वो डिफरेंट है ना, अलग है ना कॉन्ट्रैक्ट से.
सेकंड पॉइंट जो है, हाउ वी फाइंड एवरी कॉन्ट्रैक्ट इज हेल्ड बाय अ डिफाइनेट, यही तो पूछा है ना। अब भी तो पूछा है क्या होता है, आप इधर ही बैठिए ना इधर। बस वो ब्लैक बोर्ड पे करो, कर दो बाहर जाके कर दो।
कर दो, हाँ लिख के कर दो। الله أكبر. क्वेश्चन नंबर कौन सा? क्वेश्चन नंबर टू के तीन पार्ट है ना, 1, 2, 3। जल्दी कर लो, टाइम कम है यार, बस कर लो, अपलोड कर लो। मिड टर्म में सबसे पहला पेपर आप लोगों का ही है ना? आप लोगों से ही स्टार्ट हो रहा है। हाँ मैं अभी बताता हूँ ना पेपर पैटर्न पूरा, ये कर लो अपलोड, फिर मुझे बताओ। Yeah.
मिशन टू के तीन नंबर ही हैं टोटल। हाँ इन शॉर्ट लिखो बस। जल्दी कर लो, टाइम हो गया है। भाई पेपर पैड हाँ पेपर पैटर्न ये रहा, ये आपके टोटल मिड टर्म पेपर में ना तीन क्वेश्चन है, तीन सवाल है आपके पास। जी हाँ क्वेश्चन है, ये सेक्शन ए बी सी है,
इनमें क्वेश्चन नंबर वन का ए सेक्शन जो है इसके दो पार्ट हैं, वन एंड टू। तो ये आपका टोटल जो है, एक सेकेंड रुकें ज़रा, कहाँ चला गया, हाँ ये रहा। अच्छा ये मिड टर्म पेपर है, सही। सेक्शन ए जो है ना, इसमें आपके पास दो पार्ट हैं, ठीक है। ये जिस तरह ये क्विज मैंने दिया है ना, इससे भी आप पूरी प्रिपरेशन करें, तैयारी करें, अच्छे से देख लें। अगर आपने आंसर कुछ इनकम्प्लीट भी लिखे हैं ना, तो फिर भी इसको देख के अच्छे से तैयारी करें। ज़कात का टॉपिक है और रिबा का टॉपिक है, ये इम्पोर्टेंट है उसमें। सेकंड जो सेक्शन बी है आपके पास, ये अच्छा, ये ज़कात और रिबा जो है ना, ये लेंथी क्वेश्चन है। सेकंड जो सेक्शन है, ये शॉर्ट आंसर्स आपको यहाँ पर देने, और इसमें आपके पास जो है वो पांच पार्ट हैं डिफरेंट अलग अलग। इसमें भी जो अहम है वो आप देख लीजिएगा, रिबा और ज़कात है। सेकंड जो सोर्सेस ऑफ शरिया आपने पढ़े, और थर्ड जो है इस्लामिक कॉन्ट्रैक्ट्स, इस्लामिक लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स जो आपने पढ़े हैं ना, तो उसमें जो इस्लामिक लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, इन्हीं को आपने डिफाइन करना होता है। उससे पहले मैंने आपको बताया था सोर्सेस ऑफ शरिया और बैतुल माल का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसको भी देख लीजिएगा, ये भी मैंने बताया था सारा। थर्ड क्वेश्चन जो है आपका, वो ऐसे क्वेश्चंस हैं, इसी तरह से उनके आंसर्स लिखने। उसमें भी जो बिल्कुल सेपरेट डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इस्लामिक लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, उनको देख लें और उनकी एग्जांपल्स भी देख लें, ठीक है। और कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, अख्त क्या होते हैं, इनको देख लें। ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, इसके दो पार्ट हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसके टोटल मार्क्स 10 हैं, सेकंड क्वेश्चन जो है इसके भी 10 मार्क्स हैं, थर्ड क्वेश्चन जो है इसके 5 मार्क्स हैं। टोटल 25 मार्क्स का आपका पेपर है। पेपर में ये दो तीन चीज़ों का ख्याल करें कि सेक्शन सी में आपको बताएं कि जो बिल्कुल डिफरेंट कॉन्ट्रैक्ट्स हैं ना इस्लामिक लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, उनको डिफाइन करना होगा विद एग्जाम्पल्स, ठीक है। अक्त को देख लें, कॉन्ट्रैक्ट को देख लें, वो क्या होता है, हाँ एग्जाम्पल्स के साथ उनको डिस्क्राइब करना है। अच्छा, जो आपका कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है और अक्त क्या होता है, इसको भी डिफाइन करना है, उसको भी देखें। इसमें 25 मार्क्स का पेपर है, और ये ज़रूर देख लें, सेक्शन लिखना ज़रूर है आपने। जैसे सेक्शन ए बिल्कुल डिफरेंट है, बी अलग है, सी बिल्कुल अलग है, उसके फिर पार्ट्स आपने लिख लें। कोशिश करें कि एक क्वेश्चन आपका ना, जब किस जिस पेपर पे कंप्लीट हो जाए, तो नेक्स्ट सेक्शन नेक्स्ट पेपर से आप स्टार्ट करें, तो उसमें घिचमिच नहीं होती है, आसानी होती है चेक करने में भी, और आपके नंबर भी उस हिसाब से ज़रा सही लगते हैं। अगर सीक्वेंस वाइज ही क्वेश्चन सेक्शन करें तो बहुत अच्छा है, वरना मजबूरी है तो आगे पीछे कर लें। ऐसा ना करें कि एक क्वेश्चन इधर कम्प्लीट हुआ, फिर दूसरा शुरू करा, फिर दोबारा फर्स्ट क्वेश्चन का कोई पार्ट जो है वो कंटिन्यू किया, ठीक है, ये ना करें। बाकी आप लोग माशाल्लाह खुद समझदार हैं, सही है भाई। हाँ सेक्शन बी के मैंने बताया ना, ज़कात, रिबा, बैतुल माल। Oh